But if he disagrees with him, and if he records that in Tariq Roshai, so that will create a problem for him. As even today, if we question any paper or writing or book or any fact written by any eminent historian, so naturally we also face the same problem. Nazimuddin Aqil is there. If we disagree with any historian, earlier historian, then he or his descendants might create a problem. So the same problem was faced by Ziauddin Bali, and he was a very scholarly person. He wrote 9 books, and in that Tariq-e-Barahmika and Naat-e-Muhammadi are very important, and Fatawa-e-Zahrari. So when Barney starts writing to Tariq Roshai, so he decided that he should write from the period of Balban, because Tappad-e-Nasri is ending at Nasruddin Mahmud. So there will be no problem, no disagreement with any earlier historian. He starts. But as we today say that oral history, or we take interviews with the people, so Barney was not the contemporary of Ghiyasuddin Balban. So he met ulama and umara and some other person, those who served Balban. But Barney said that they have no knowledge of Balban's period. They have no record of that period. So how to write, how to start Tariq Roshai? Then he collected some data from some scholars, and he built up that period, because he was not the contemporary of Ghiyasuddin Balban. So on the basis of oral history, and by taking interviews of some scholarly people, he compiled his tarikh from the period of Ghiyasuddin Balban. And as far as Tariq Roshai is concerned, so Barney was having confidence on it. And when he writes the preface of Tariq Roshai, he says that there is no match with my tarikh. No historian can write the tarikh as I have recorded here, because I have written, I have analyzed the facts. And even my teacher, Professor Irfan Ali, has also said that you have to agree with Barney, because if you will disagree with Barney, then he will not listen to you. So if you want to read Tariq Roshai, so you go along with Barney, because he is very serious about it. Now, first of all, after Balban, he writes on Kehubad, and then other successors, other sultans of Delhi Sultanate. And you want in English, or should I also speak in Hindustani? And I should be? Sir, whatever you are comfortable with. No, no. What about your other students? Sir, it will be, ma'am, please. Huh? Sir, Aziz Sahab. Hi, main Aditi. Sir, Aziz Sahab, aap please Hindi mein bhi thoda bol dijiye. क्योंकि जो हिंदी मीडियम वाले हैं ना ऑनर्स और प्रोग्राम में,
तो उनको थोड़ा हेल्प होगा. अच्छा जी, ठीक है सर, थैंक यू सर. तो बलबन ने, बलबन से इसने अपनी तारीख को शुरू किया और इसने चार मिसरे लिखे फारसी में. इस तारीख का कोई मुकाबला नहीं है. और जो मैंने लिखा है वो क्यों है ऐसा, अपने प्रिफेस में लिखता है कि मैंने अपने पेन को खून में डुबो के लिखा है. तो कोई मेरे एनालिसिस को कोई चैलेंज नहीं कर सकता. इस तरह से, और इसमें कोई शक भी नहीं है कि सल्तनत में लिखी जानी तारीख जो लिखी गई, इवन मुगल पीरियड में भी तारीख फरूशाई को आप किसी से मुकाबला ही नहीं कर सकते, चाहे वो अकबरनामा हो या मुंतखबत तवारीख हो या और तारीखें मुगल पीरियड में लिखी गई हो, इसका कोई मुकाबला हो ही नहीं सकता. जो एनालिसिस बर्नी के यहाँ है वो किसी हिस्टोरियन के यहाँ हमको नहीं मिलता. अच्छा, इसमें जो बर्नी ने डिटेल्स दी हैं खासतौर से कैकबाद के पीपे पीरियड की, क्योंकि बर्नी ये लिखता है कि कैकबाद को जो सल्तनत थी वो बगैर किसी मेहनत के मिल गई. लोग इतनी कोशिश करते हैं सुल्तान बनने के लिए, कुर्बानी देते हैं, कभी कभी जान भी चली जाती है, लेकिन कैकबाद को बहुत आसानी के साथ सल्तनत मिल गई. तो उसको, उसने बजाय सुल्तान की तरीके से काम करने के, बर्नी कह रहा है, उसने उसको एंजॉयमेंट का जरिया बना लिया और उसने ऐश की तरफ मायल हो गया. उसकी पूरी डिटेल बर्नी अपनी इस तारीख में देते हैं. मैंने और भी हिस्ट्रीज पढ़ी हैं सल्तनत की, मुगल पीरियड की, लेकिन मोहम्मद शाह और ये सब, इनके पीरियड में भी ये सब था. बाबर ऑल्सो यूज टू एंजॉय लाइफ लाइक एनीथिंग. लेकिन इतना खूबसूरत उसका डिस्क्रिप्शन मैं आप लोगों से कहूँगा, पता नहीं दिल्ली यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में, ये 2017 में छपी है, दिल्ली यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी ने या आपकी कॉलेज की लाइब्रेरी ने ये मंगाई किताब के, नहीं मंगाई मुझे नहीं मालूम. तो इसमें आप वो डिस्क्रिप्शन पढ़िए जो इसने कैकबाद जिस तरीके से लाइफ को एंजॉय कर रहा है अपने महल के अंदर. मेरे उस्ताद थे प्रोफेसर के निजामी, उन्होंने लिखा है कि ये जो बर्नी ने जो शराब की महफिलों का और जो अपने नाच गाने और मुख्तलिफ एंजॉयमेंट की जो डिटेल बर्नी ने दी है वो अच्छा नहीं लगता. निजाम साहब ने लिखा है, अभी अच्छा क्या नहीं लगता, आप देखिए बाबरनामा देखिए, बाबर की तो अपनी ऑटोबायोग्राफी है, उसने अपनी तमाम इन चीज़ों को लिखा है. इसीलिए स्कॉलर्स का मानना ये है कि दुनिया की बेस्ट ऑटोबायोग्राफी है. तो अगर कैकबाद ने एंजॉय किया लाइफ को तो वो आना चाहिए. लेकिन मैंने इसके आगे एक चीज़ ऐड ये की है कि नहीं, ये तो लिखना गलत नहीं था, बर्नी का जो कैकबाद कर रहा था वो कर रहा था. क्योंकि हम क्या करते हैं, हिस्ट्री को बस पॉलिटिकल हिस्ट्री, इकोनॉमिक हिस्ट्री इस हद तक महदूद कर देते हैं और हिस्ट्री का जो असल लुत्फ है और जो फ्लेवर है वो ख़त्म हो जाता है. तो मैंने यहाँ ये कहा अपने उस्ताद, मेरे गुरु के निजामी साहब के लिए कहा कि नहीं, बर्नी को लिखना तो चाहिए लेकिन हमको ये सोचना चाहिए कि कैकबाद एक तरफ तो ये सब कर रहा है और दूसरी तरफ उलमा जो हैं वो जुमे की नमाज में वो कैकबाद के नाम का खुतबा पढ़ रहे हैं, उसमें अमीरुल मोमिनीन वो ये सारे टाइटल्स
इस्तेमाल कर रहे हैं, तो केकुबाद की ये लाइफ जो बर्नी दे रहा है तारीफ रोशाई में और मसाजिद में, मस्जिदों में जुमे का खुतबा, ये बिल्कुल एक कंट्राडिक्टरी चीज है कि एक आदमी की जो ये लाइफ है, क्या उसको ये राइट पहुंचता है कि उसका नाम ऐसे अच्छी जगह पे अमीरुल मोमिनीन या खलीफ नायब खलीफा या जो भी इस्तेमाल हो रहा है। तो असल बात क्या है कि जो मोनार्किकल इंस्टीट्यूशन था, जो माविया के ज़माने से उन्होंने अपने बेटे यजीद को अपॉइंट किया और ये हेरिडिटी मोनार्की में कन्वर्ट हो गई और वही सलातीन ने वही प्रिंसिपल हिंदुस्तान में सल्तनत और या मुग़ल पीरियड में अपनाया। तो क्या हुआ, इन दोनों चीज़ों में कंट्रडिक्शन हो गया। इस्लाम हेरिडिटी मोनार्की में बिलीव नहीं करता। आप लोग ये सोचते होंगे कि साहब ये तो मुसलमान थे, ये क्यों कर रहे थे, ये तो अमीरुल मोमिनीन थे, तो ये बेसिकली मोनार्क्स थे, इन ये मुसलमान थे, लेकिन इनका ताल्लुक उस इस्लाम से नहीं था जो प्रॉफिट मोहम्मद और फाइस खलीफ के ज़माने का इस्लाम था। इनका जो इस्लाम था वो डिफरेंट इस्लाम था और यही कन्फ्यूजन हमारे हिस्टोरियंस जैसे के एस लाल हैं या ईश्वरी प्रसाद हैं या एस आर शर्मा हैं, ये लोग इसी कन्फ्यूजन में रहते हैं, कहते अरे ये तो सुल्तान कुतुबुद्दीन मुबारक शाह है, ये वो है, तो ये ऐसा क्यों कर रहा है। अरे भाई ये तो ऐसा इसलिए कर रहा है कि ये हेरिडिटरी मोनार्क है और हेरिडिटरी मोनार्की जो है इज ए अन इस्लामिक इंस्टीट्यूशन, चाहे सलातीन ने अपनाया हो या मुग़लों ने अपनाया हो, इसका कोई ताल्लुक इस्लाम से नहीं। इसी तरीके के कंट्राडिक्शन बर्नी के यहाँ भी मिलते हैं कि बर्नी एक तरफ तो इस्लाम की बात करता है और फिर कहता है कि अरे ये क्या हो रहा है। अरे भाई जब आपका जो पूरा सिस्टम है वो बिल्कुल डिफरेंट है पॉलिटिकल सिस्टम, जैसे मैं एक मिसाल दूँ, ब्रिटिश राज में जमींदारी था, लेकिन जब हमने आज़ादी की लड़ाई लड़ी तो ज़ाहिर है डेमोक्रेसी में जमींदारी का कोई एग्जिस्टेंस का सवाल ही नहीं था, तो जमींदारी ख़त्म एबॉलिश हो गई। अब अगर आज जमींदारी राइट्स एस्टेब्लिश कर दिए जाएं तो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन के ख़िलाफ़ होगा। तो अगर मोनार्किकल इंस्टीट्यूशन आप चला रहे हो तो उसका ताल्लुक कोई इस्लाम से नहीं है, तो यही प्रॉब्लम है। इसलिए कि हम इस्लाम को कुरान हदीस फिक्र और जो उसकी बेसिक चीज़ें हैं उनसे नहीं समझते, बल्कि इसको हम समझते हैं मिनहाज सराज की तबक़ात नासरी, जियाउद्दीन बरनी की तारीख रोशाई या शमसराज रफीक की तारीख रोशाई, इससे हम इस्लाम को नहीं समझ सकते क्योंकि ये मोनार्किकल इंस्टीट्यूशन की बात कर रहे हैं। तो ये बात आपको साफ रखनी चाहिए कि ये जो सल्तनत पीरियड से लेके अप टू 1857 तक का जो पॉलिटिकल सिस्टम है, इसका कोई ताल्लुक इस्लाम से है ही नहीं। इन्होंने फॉलो किया बहुत सी चीज़ों में इस्लाम को, लेकिन जो बेसिक सेंट्रल इंस्टीट्यूशन है वो बिल्कुल अन इस्लामिक था, हेरिडिटरी मोनार्की का कोई ताल्लुक इस्लाम से नहीं है। यही कंट्राडिक्शन बर्नी के यहाँ भी मिलता है कि भाई ये जो जिस इंस्टीट्यूशन में तुम रह रहे हो इसका रिश्ता उससे नहीं है जिस इस्लाम की तुम बात कर रहे हो, हालांकि ये हजरत निज़ामुद्दीन औलिया के मुरीद है निज़ामुद्दीन औलिया, और निज़ामुद्दीन औलिया ने सलातीन से दूरी रखी, उनसे कोई चीज़, कोई ज़मीन, कोई ग्रांड, कोई कबूल नहीं की, क्योंकि इनका मानना ये था कि ये तो इंस्टीट्यूशन ही गलत है, चाहे वो इमाम गज़ाली हो या और दूसरे मशायख हों, इन सब ने यही लिखा है कि इनसे हमारा कोई ताल्लुक नहीं, बल्कि इनसे हमें दूरी रखनी है ताकि हम इनसे दूर रह कर अपनी ज़िंदगी को पाक साफ रख सकें। यही जलालुद्दीन खिलजी के बारे में अब क्या हुआ,
कि जलालुद्दीन खिलजी ने केकबाग को क्रोखरी में कत्ल करा दिया और कत्ल करा के उसको कालीन में लपेट के और जमुना में फेंक दिया। तो अब ये बताइए कि क्या इस्लाम में किसी का कत्ल करना जायज़ है? अब बरनी जो है, अब बरनी इस पर कुछ नहीं कहते, केकबाग के कत्ल पे न सिर्फ बरनी खामोश है, पूरी दिल्ली खामोश, कुछ भी नहीं कह रही। अब सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी हो गए तो अब उनका खुतबे में नाम पढ़ा जाने लगे। इनका भी जो डिस्क्रिप्शन जलालुद्दीन खिलजी का दिया है बरनी ने, उसमें भी ये तमाम चीज़ें हैं, उनका जो अपनी पर्सनल लाइफ थी, और उनका भी वही खुतबे में नाम पढ़ा जा रहा है। तो ये जो कंट्राडिक्शन है तारीख गुरुशाही लोगों का, उमरा का, ये साथ साथ पहली सल्तनत में चल रहा है। जब जलालुद्दीन खिलजी का कत्ल हुआ तो बरनी ने कहा कि अरे ये तो गलत, बड़ा गलत हो गया, ये तो रोज़ा रखे हुए था उस दिन और रोज़ेदार को इसने ख़त्म कर दिया। अब बरनी या हम लोग या आप लोग इस बात को भूल गए कि जलालुद्दीन खिलजी खुद केकबाग को कत्ल करके इस तख्त पे आया, इस तख्त पे आया, और किस जलालुद्दीन खिलजी को उसने कत्ल किया है कि जो इसका अंकल था और जो इसका फादर इन लॉ था। तो क्या इस्लाम इसकी इजाज़त देता है? नहीं देता। क्या आप अपने अंकल का मर्डर कर दें अपने किसी पोजीशन को लेने के लिए? अब यहाँ बरनी जो है वो खामोश खामोश है, क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी जो है वो सुल्तान बन गया। अब दिल्ली जो पहले शोक मना रही थी जलालुद्दीन खिलजी का, तो आप लोगों ने केसलाल की हिस्ट्री या के निज़ामी और हबीब साहब की हिस्ट्री, कम्प्रिहेंसिव हिस्ट्री ऑफ इंडिया, वो अपने दौलत बांटता हुआ इस दिल्ली में आ गया। कोई अपोजिशन नहीं, कुछ नहीं, सब खामोश है, और अलाउद्दीन खिलजी जो है वो सुल्तान हो गए। और अब बरनी साहब ने भी एडजस्ट कर लिया अलाउद्दीन खिलजी के साथ, अब वो अपने कह रहे हैं कि अरे साहब देखिए ये तो बहुत अच्छा बादशाह है, इसने जो है वो जो प्राइसेस हैं कमोडिटीज के उसकी जो डिटेल है, तो शिल्पी तुम्हारे ही नाम नज़र आ रहा है इसलिए मैं तुम्हीं को एड्रेस करूँगा। तो जितने हिस्टोरियंस हैं जिन्होंने इकोनॉमिक हिस्ट्री पर काम किया है, इससे न पहले और न बाद के हिस्टोरियंस ने जो डिटेल मार्केट के सिलसिले में जियाउद्दीन बरनी ने दी हैं वो वाकई बहुत इम्पॉर्टेंट है, और उससे हमने सल्तनत की पूरी इकोनॉमिक हिस्ट्री पूरी डेवलप की और पूरा इसने मार्केट बनाया। अगर आप जियाउद्दीन बरनी की तारीख पढ़ें आप देखेंगे पूरा इसने मार्केट दिल्ली के अंदर डेवलप किया, और वो तमाम मार्केट, उसके दरवाजे, वो तमाम चीज़ें इसमें थीं। तो जब मैं तारीख रुशाई पे काम कर रहा था तो सिर्फ मैंने सोचा कि लाओ मेहरौली जाके, जो ये जहाँ पे ये है आपका ये वो कौन सा स्टेडियम है, श्री फोर्ट स्टेडियम, ये अलाउद्दीन खिलजी का कैपिटल था, इसके करीब ही उसने कि ये सराय अदल थी, ये इसका मार्केट था, ये हॉर्स का मार्केट था, और ये दरवाज़ा था यहाँ से ट्रेडर्स आते थे या इनका ये रुकता था। तो एक मेरे स्टूडेंट थे रोहन, मैंने और उन्होंने मेहरौली और श्री में ढूंढ डाला, हमें कोई रिमेन नहीं मिले। तो हमारी तारीख को हमारे जो कहना चाहिए वो थे आर्कियोलॉजिकल रिमोट रिमेन्स,
architectural remains 1857, उसके बाद और 47 में इस बुरे तरीके से हमने अपनी उस कल्चरल हिस्ट्री को शिल्पी तबाह किया है कि मैं नहीं देख पाया, आप कहाँ से देख सकते हैं। हमने जब नई दिल्ली की प्लानिंग की तो हमने उन तमाम चीज़ों को ख़त्म कर दिया। जब एशिया गेम्स हुए तो ये श्री में बहुत सी इमारतें थी, बहुत मैंने अपने खुद स्टूडेंट्स को ले जाकर देखा वहाँ पे। तो एशिया गेम्स जब हुए और बुलडोजर चला दिए गए श्री में और तमाम एशिया विलेज बना दिया गया, श्री फोर्ट स्टेडियम बना दिया गया और वो सब छोटा सा एक वो उसका गेट अलाउद्दीन खिलजी के जो फोर्ट था बस वो खड़ा हुआ है, बाकी सब हमने बर्बाद कर दिया। अब वो कोई रिमेन जिसका जिक्र जियालुद्दीन बरनी ने तारीख फरोशाही में किया है, शिल्पी अब कुछ एग्जिस्ट नहीं करता। अगर मैं या आदिति या प्रोफेसर रजीउद्दीन अखील चाहें कि अपने स्टूडेंट्स के साथ जाएं और उसको देखें, उस एरिया को, और आइडेंटिफाई कर सकें कि कहाँ मार्केट था, कहाँ अलाउद्दीन खिलजी ने, क्योंकि अगर आप चीज़ें देखें जैसे मैंने जियालुद्दीन बरनी की खबर को निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह में लोकेट किया, वहाँ पे इंस्क्रिप्शन, वहाँ जो सज्जादा नशीन है और ख्वाजा सैयद मोहम्मद निज़ामी, उनकी हेल्प से वो लगाया ताकि भाई जो आने वाले हैं वो देख सकें कि ये जियालुद्दीन बरनी, पता ही नहीं था कि जियालुद्दीन बरनी की खबर कहाँ। मैं जब वहाँ गया ऑक्सफर्ड, ये बॉडलिन लाइब्रेरी में इसके 3 मैनुस्क्रिप्ट्स हैं, बॉडलिन लाइब्रेरी ऑक्सफर्ड, तो सर सैयद ऑक्सफर्ड गए थे तो शिल्पी जहाँ जिस मकान में सर सैयद रहे थे वहाँ बाहर नेम प्लेट लगी हुई है कि सर सैयद स्टेड इन दिस हाउस फ्रॉम दिस पीरियड टू दिस पीरियड। और लोग भी जो उस मकान में रहे थे उनका, तो देखो मतलब वह जो है अपने कल्चर को, अपनी सभ्यता को, अपने पुराने रिमेन्स को कैसे रखे हुए है। बॉडियन लाइब्रेरी उन्होंने नहीं बना ली, लेकिन पुरानी बॉडियन लाइब्रेरी को उन्होंने डिमोलिश नहीं किया, वो तो वैसी की वैसी है, उसमें लोग जाते हैं ऐसी देखते हैं पुरानी बॉडियन लाइब्रेरी। यानी एक मैंने पूछा कि भाई वो बॉडियन लाइब्रेरी के अंदर वो थी कैंटीन, तो उसमें केक वगैरह मिलता था, मैंने कहा कहीं ऐसा भी है जब मुझे कुछ खाने का, तो उनका यहाँ से 300 मीटर पे एक कैंटीन है, वहाँ आपको खाने की चीज़ें मिल जाएंगी बॉडलिन लाइब्रेरी से। अब मैं वहाँ गया तो वहाँ मुझे खाने की चीज़ मिली, तो वहाँ मैंने एक इंस्क्रिप्शन पढ़ा, वो इमारत शिल्पी 1340 की थी, 1340 की, जहाँ ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की सीनेट की मीटिंग होती थी और उसको उन्होंने कंजर्व किया और आज वो उसी इमारत को कैंटीन के तौर पे यूज़ कर रहे हैं। कब? 1340। हमारे भी ये रिमेन्स 1340 के थे, हमने उनको बर्बाद कर दिया। तो तारीख जो है या इतिहास जो है सिर्फ किताबों की बुनियाद पर नहीं पढ़ा जा सकता, बल्कि इतिहास जो है, तारीख जो है, उन रिमेन्स में जाके कोई इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है शिल्पी, कोई किताब थोड़ी लिखी हुई है, तुमने भी पढ़ा होगा, मैंने भी बीए में 1967 में पढ़ा एंशियंट इंडिया, कोई किताब नहीं है, लेकिन डिसबिलिटी, अरे हमने तो उस सिविलाइजेशन को, उन रिमेन्स को ही ख़त्म कर दिया। तो अब अगर हम तारीख फरोशाही का कि दिल्ली देखना चाहें, अगर हम मार्केट देखना चाहें अलाउद्दीन खिलजी का, तो वह कुछ एग्जिस्ट ही नहीं करता, कहाँ ले जाए, कहाँ दिखाएं अपने स्टूडेंट्स को। मैं 41 साल शिल्पी अपने स्टूडेंट्स को दिल्ली के मॉन्यूमेंट्स, आगरा के मॉन्यूमेंट्स और फतेहपुर सीकरी के मॉन्यूमेंट्स 41 साल लेके गया हूँ, एक साल मिस नहीं हुआ। अदिति भी गई होंगी शायद
उस विजिट में, क्योंकि यस सर हाँ, तो उन मॉन्यूमेंट्स में जाके आदमी जो समझ डेवलप, जैसे मैं कहता था फतेहपुर सीकरी में जाके कहता था कि अगर अकबरनामा न मिलता हमें तो फतेहपुर सीकरी की इमारतें देख के हम अकबर की सुलेकुल की पॉलिसी पर लिख देते। सो अलोंग विद दिस क्रॉनिकल्स वी हैव टू स्टडी द आर्किटेक्चरल एंड आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स, बट फ्रॉम 1857 टिल डेट वी डिस्ट्रॉयड दोज रिमेन्स एंड वी आर लूजिंग इट डे बाई डे। हम जो कंस्ट्रक्शन चल रहे हैं, जो चीज़ें चल रही हैं, इधर ही चले जाओ वहीं हौस खास का मदरसा जो शाह तुगलक ने बनाया, मैं अभी उसमें बाद में आऊँगा पहले अलाउद्दीन खिलजी का। तो मार्केट कंट्रोल का पूरी डिटेल किसी कोई दे ही नहीं सकता था, समझ ही नहीं थी सिर्फ उस जमाने के हिस्टोरियन में, इसको लिखने से फ़ायदा क्या। फिर एग्रीरियन रिफॉर्म्स में अलाउद्दीन ने खिलजी ने किए, पूरा एग्रीरियन रिफॉर्म्स का स्ट्रक्चर अलाउद्दीन खिलजी बयान कर रहा है। एक प्रोफेसर शफीक नकवी थे, वो मुझसे कहते थे कि अजीजुद्दीन अलाउद्दीन खिलजी ने ऐसी इकोनॉमिक हिस्ट्री लिखी है सल्तनत पीरियड की कि हम जो इकोनॉमिक हिस्टोरियन है उसके लिए बड़ी अहमियत की हामिल है, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस। तो 13th सेंचुरी का हिस्टोरियन, 13th सेंचुरी का स्कॉलर, वो इंफॉर्मेशन मार्केट कंट्रोल और वो चीज़ें प्रोवाइड कर रहा है। यानी मार्केट कंट्रोल के लिए वो कह रहा है कि अगर आपको कोई कॉस्टली आइटम खरीदना है, तो आपको अपनी इनकम का सर्टिफिकेट लाना पड़ेगा कि आपकी इनकम इतनी है, तब आपको वो कॉस्टली आइटम बाजार से खरीद सकते हैं। क्या आज है हमारे यहाँ कोई ऐसी कंट्रोल? कोई पूछने वाला नहीं है, कि हमारी आमदनी कितनी है, क्या हम 15 लाख की कार खरीद सकते हैं, क्या हमारी इतनी आमदनी है। अलाउद्दीन खिलजी ने मार्केट रिफॉर्म करके इस ब्लैक मनी को कंट्रोल किया था, जो आज हम 21st सेंचुरी में भी ब्लैक मनी को उसको कंट्रोल नहीं कर पा रहे और उसके जो समाज में जो उसकी वजह से प्रॉब्लम्स हैं उसको हल नहीं कर पा रहे, इसको अलाउद्दीन खिलजी ने हल कर दिया था। ऐसी एग्रीरियन रिफॉर्म्स हैं जो उसने किए और तमाम चीज़ें बर्नी ने उसमें डिस्क्राइब किए, बड़ा इम्पोर्टेंट डिस्क्रिप्शन अलाउद्दीन खिलजी ने एग्रीरियन रिफॉर्म्स का दिया। फिर कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी है, इसका पूरा डिस्क्रिप्शन दिया है। और फिर किस तरीके से खुसरो खान सुल्तान बनने में कामयाब हुआ और फिर गाजी तोलक रासुद्दीन तोलक ने किस तरीके से उसको कंट्रोल किया और तोलक डायनेस्टी की बुनियाद डाली। बर्नी को एक एडवांटेज ये मिला कि मोहम्मद बिन तोलक ने उसको अपना सेक्रेटरी बनाया। ये बिल्कुल ऐसे ही था अहदा जैसे आज कोई प्रिंसिपल सेक्रेटरी हो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया का, और ये उसने अहदा एंजॉय किया। उसकी वजह से वो एडमिनिस्ट्रेशन के करीब रहा और उसको बड़ी डिटेल जो थी एडमिनिस्ट्रेशन की उसको मिली। उसके बाद फिरोज शाह तुगलक के ज़माने में वो पावर से हटा दिया गया, क्योंकि मोहम्मद बिन तुगलक ने बहुत ज़्यादा जुल्म किए और उसकी वजह से उलमा और दूसरे लोग उसके मुखालिफ हो गए, क्योंकि ये सेक्रेटरी था। तो सेक्रेटरी होने के रिश्ते से ये बहुत अनपॉपुलर हो गया और इसने इस पे जो काम किया है पीटर हार्डी फानवी के निज़ामी और दूसरे हिस्टोरियंस ने लिखा है। लेकिन शिल्पी एक बार बताऊँ कि सर सैयद ने
1862 में इसको एडिट किया और इसको पब्लिश किया। वैसे तो हम बहुत दावे करते हैं कि हम ये हिस्ट्री पढ़ी, ये हिस्ट्री पढ़ी, ये हमारे हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स हैं, लेकिन 1971 तक किसी इंडियन हिस्टोरियन को ये पता नहीं था कि तारीख फिरोजशाही के दो वर्जन हैं। न दिल्ली यूनिवर्सिटी जो सबसे ओल्डेस्ट यूनिवर्सिटी है वहाँ के किसी हिस्टोरियन को पता था, न अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के किसी हिस्टोरियन को पता था, न जामिया मिल्लिया इस्लामिया के किसी हिस्टोरियन को पता नहीं था, न JNU के किसी हिस्टोरियन को पता था। और दूसरी यूनिवर्सिटी का तो खैर जिक्र ही क्या है। तो दावे बहुत हैं, किसने ढूंढा? साइमन डिग्बी ने, जो जर्मनी के थे। तो हमारे दावे जो हैं, जैसे हाल ही ने एक बात कही है कि हम बातें ही बातें करते हैं, सैयद काम करता है। तो ये जो वेस्टर्न स्कॉलर्स हैं, आप उनसे डिसएग्री करो, लेकिन ये काम करते हैं, ये काम करते हैं। तो 1971 में तुम एक लिस्ट बना लो अलीगढ़ के हिस्टोरियंस की, DU के हिस्टोरियंस की, JNU के हिस्टोरियंस की, जामिया के हिस्टोरियंस की, व्हाट दे वर डूइंग। और इसका फर्स्ट वर्जन की एक मैन्युस्क्रिप्ट कॉपी रामपुर लाइब्रेरी जहाँ मैं रहा 3.5 साल वहाँ भी थी। तो ऐसा नहीं कि साइमन डिग्बी के पास थी, ऐसा नहीं कि दो मैन्युस्क्रिप्ट बर्लिन लाइब्रेरी ऑक्सफोर्ड में थे तो हमें पता नहीं था। एक कापी रामपुर लाइब्रेरी में थी। तो इसका जो क्रेडिट है फर्स्ट वर्जन को ढूंढने का, वो किसी इंडियन हिस्टोरियन को नहीं जाता, बल्कि इसका क्रेडिट जो है वो साइमन डिग्बी को जाता। अच्छा, अब क्या हुआ 71, उसके बाद फिर खामोशी, फिर किसी ने फर्स्ट वर्जन पर काम नहीं किया। जब मैं रामपुर गया तब मैंने 2013 में इसके फर्स्ट वर्जन की फैसिमिली कॉपी पब्लिश कर दी ताकि कम से कम लोगों तक पहुंचे, लेकिन पता नहीं किसी ने पढ़ा कि नहीं पढ़ा। और लेकिन मुझे नहीं लगता कि किसी ने पढ़ा, तो क्योंकि मेरे टीचर प्रोफेसर नूरुद्दीन साहब ने 68 से बर्नी की शमा मेरे यहाँ जला दी थी तारीख। तो मैं 2017 में इस पर लग गया। ICHR ने मुझे फॉरेन ट्रेवल ग्रांट दी, मैं ICHR का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे ग्रांट दी। मैंने वहाँ उसके 3 मैन्युस्क्रिप्ट्स बॉडलिन लाइब्रेरी ऑक्सफोर्ड में, क्योंकि साइमन डिग्बी ने भी अपना मैन्युस्क्रिप्ट उनको दे दिया था, तो मैंने कंसल्ट किया। और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने वो फर्स्ट वर्जन इसको छापा, उसमें मेरा इंट्रोडक्शन है अराउंड 266 पेजेस का, और उसको पब्लिश कर दिया। और सर सैयद की 200 बर्थ एनिवर्सरी पे 17 अक्टूबर 2017 में उसको रिलीज कर दिया वहाँ के वाइस चांसलर। अब मुझे ये पता नहीं कि कितने हिस्टोरियंस ने तारीख फिरोजशाही के इस फर्स्ट वर्जन को, जो अब तक बॉर्डलियन में था, जो अब तक रामपुर लाइब्रेरी में था, स्टूडेंट से तो जाहिर में एक्सपेक्ट नहीं कर सकता, पता नहीं। लेकिन हमारे यहाँ एक प्रॉब्लम है कि शिल्पी अगर आप कोई चीज़ उन्हें पेश भी कर दें फिर भी वो उसके लिए तैयार नहीं होते कि उसको काम करें, उसे पढ़ें। और मिर्ज़ा गालिब जो इसी दिल्ली के एक शायर थे, उन्होंने एक शेर बहुत अच्छा कहा। किसी ने कहा कि मिर्ज़ा गालिब आप नमाज नहीं पढ़ते, रोज़ा नहीं रखते और आप पाक साफ जिंदगी गुजारते, तो उन्होंने कहा कि जानता हूँ सवाबे तावत जोहत। फिर भी समझ में आया इसका मतलब क्या कह रहे हैं वाले? समझ में आया नहीं आया? जी सर। गालिब ये कह रहे हैं कि मैं जो हूँ, ये जो पाक साहब जिंदगी है, इस्लामिक फंडामेंटल्स को
मानने का वो है, इसे मैं जानता हूँ, पर तबीयत इधर नहीं आती, बट माई हार्ट इज नॉट इंक्लाइन टूवर्ड्स इट। तो हमारी जो मेजर प्रॉब्लम है कि आप कुछ पब्लिश कर दीजिए, कुछ कर दीजिए, उसको लोग पढ़ते नहीं, तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम। थैंक यू सो मच फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी। नाउ इफ यू हैव एनी क्वेश्चन सो आई कैन आंसर योर क्वेरी। थैंक यू। थैंक यू सर। सर पहली बात तो ये कि आपके मुंह से मुझे मेरी नाम सुनकर काफी गर्व महसूस हो रहा है कि मैं आपके सामने हूँ। एंड थैंक यू सो वेरी मच सर फॉर शेयरिंग योर एक्सपीरियंस, योर प्रीशियस नॉलेज विथ अस। इट वॉज डिलाइटफुल, इंटरेस्टिंग एंड वेरी इंफॉर्मेटिव। नाउ इट्स टाइम फॉर क्वेश्चन एंड आंसर सेशन। सो आई वुड लाइक ऑल ऑफ यू to kindly drop your messages, questions in the chat box. Anybody? Okay, so Parul is there with a question. So, Sir Parul is asking, Sir, what should be the approach of person during studying history? You go through the source yourself. Don't rely on any translation and don't rely on anybody's article, because when you read article or book of any historian, so then you will be having a different set of your mind. As my teacher, Professor Sayyid Nurul Hasan, asked me that you go through Tariq's website. So I didn't read anybody's article, Professor K. Nizami's article or Peter Hardy's article. I read Tariq's website myself. So the same way, you also read, Professor Zilli has translated it into English. So you can read the English translation of Tariq's website, or some portions translation was done by Professor Atharv Bhad Rizvi, but don't read Eliot and Dawson's, because that is totally distorted and full of blunders. So first of all, you read the source yourself and then you try to understand what that historian wants to say. Okay, sir. So next question is from Mantasha Naz, and she's asking, what about the second version of Tariq-e-Firoshahi? Sir Sayyid edited second version because Barney prepared two versions. First version and then the second version, because Barney was having problem after the death of Muhammad bin Tughlaq, and he was also arrested and he was put in Bhadner Fort, which he mentions in Nath-e Muhammadi. The only manuscript available in Rampur to the library. So in 2 years time, he was very critical in first version. So he, in 2 years time, he revised Tariq-e-Firoshahi so that if anybody could get hold of Tariq-e-Firoshahi, so he might not present it
to Firoz Shah Tola and he might be killed. Because while he was in Bajmer Fort, so he writes that every evening he used to think that I will not see the morning. And in the morning he used to think that he will not see the evening and he will be killed. So when he was released from the Bajmer Fort, so he revised Tareekh-e Firozshahi and he presented the first, second version. But fortunately, both the versions were preserved. And today we are having both the versions. Sartiyat didn't have any idea of the first version. So in his preface, he doesn't mention anything about first version. Okay, sir. So the next question is from Soumya Mihonia. She said, Namaste, sir. My question is, if we would like to work especially in medieval history, so may you please suggest some books which are the best for medieval history? For Sultanate, you read Comprehensive of History of India. I think that is the best history written, and one volume was written on Sultanate period by Professor Satish Chandra. For Sultanate period, you read it, and on Mughals, you read R.P. Tripathi's Rise and Fall of Mughal Empire. I think these two books are very important for Sultanate in Mughal period. Okay, sir. So the next question is from Amulya. Sir, was Delhi Sultanate followed Islamic practices in administrative terms? Were they secular, if we can use the term in medieval context? Basically, you will find they were only using terms. They were only using the terms. But spirit was not there. They were using the term, they were appointing qazis. But they were not giving that freedom which a qadi should enjoy in Islamic state. He will have to work under the guidance of either the subedar or the sultan. You just see, I'll give you an example of either of the Sultanate period or of the Mughal period, that Jalaluddin Khilji was killed and ulama are silent. And when Friday came, another alim is reciting the name of Alauddin Khilji in his khutbah. So you can say Fati, alim, mufti, qazi, but spirit was not there. The spirit of the rank was not there. So if he is a judge, so it means judge should enjoy full freedom. He or she should not have any fear from the government. Qadi should not have any fear from the government. Here in the period of Muhammad bin Tughlaq, they were following the dictates of the Saratin. Whatever they like, for example, you take the example of Razia. During the lifetime of Iltutmish, he nominated, all accepted. When he died, everybody said that no, we will not allow Razia to become the Sultan. So they were not, and burning in this Tareekh-e Firozshahi, guys, ke wo ulama aap padhiye sari Firozshahi ke silke hai na waqt mile wo ulama jinke bare mein aap ye sochte hain ke jannat ki heaven ki kunjiyan chabi keys inke paas hongi wo darbar mein pair jale kutte ki tarah se taweel hai matlab justification dete karte the to barni ki की जो ओपिनियन है वो जो उलमा के दरबार में जो लोग काम कर रहे हैं अपने मनसब के लिए अपने पोजीशंस के लिए, इसीलिए हजरत निजामुद्दीन औलिया ने अपने आप को इस दरबार से बिल्कुल दूर रखा
और जब कुतुबुद्दीन ने कहा कि आपको आना पड़ेगा तो उन्होंने इनकार कर दिया कि मैं नहीं आऊंगा। लेकिन कुतुबुद्दीन मुबारक का खुद ही मर्डर हो गया, वो मसले नहीं आए। तो हजरत निजामुद्दीन औलिया ने कि जो दूरी थी इन लोगों से, ये इंडिकेट कर रही थी कि ये लोग उस इस्लाम के रास्ते पे नहीं है कि जो असल इस्लाम है। ये सिर्फ अपना एक था कि बस जैसे आज अफगानिस्तान में जो तालिबान जिस इस्लाम को फॉलो कर रहे हैं, आज ही मैंने अखबार में पढ़ा कि औरतों के लिए अलग तालीम होगी, है ना। मोबाइला में एक डिस्कशन हुआ है प्रॉफिट मोहम्मद का क्रिश्चियन से, तो प्रॉफिट मोहम्मद अपनी बेटी फातिमा को लेकर साथ गए थे, तो तालिबान कौन से इस्लाम को फॉलो करते। तो ये जो आज ये पावर्स या कल जो पावर्स इस्लाम की बात कर रही थी, ये इस्लाम को फॉलो नहीं कर रही थी, सिर्फ एक स्ट्रक्चर था जो दिया हुआ था और खुतबे में नाम पढ़ा जा रहा था। दे डोंट डिजर्व देयर नाम, क्योंकि खिलाफत तो अली के असैसिनेशन के बाद ख़त्म हो गई। जितने उलमा हैं, जो पायस उलमा, उनकी ओपिनियन अगर आप पढ़ें 8th century AD से लेके, और मौलाना अबू अला मौदूदी तक उनकी किताब खिलाफत व मुलूकियत, उन्होंने कहा कि ये खिलाफत नहीं थी। ये मौलाना मोहम्मद अली ने जो खिलाफत मूवमेंट या वो पढ़ रहे होंगे, इसका भी कोई खिलाफत से ताल्लुक नहीं था। किंगशिप थी, ये किंगशिप थी। और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ तुर्की ने ऑब्जेक्शन भी किया था कि आप अपने मुल्क में तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट चाहते हो और हमारे यहाँ ये किंगशिप को चाहते हो, तो ये इसका कोई ताल्लुक सिर्फ ही खिलाफत से नहीं था। Sir, so next question is from Manya Chibar. With utmost humility, sir, please enlighten us as to how Minhaj's book is different from Tariq-e-Firozshahi. How Minhaj's book is different from Tariq-e-Firozshahi? फिर भी मैं इसकी मिसाल ऐसे दूँ, जब मैं पढ़ाता था तो हमने क्वेश्चन दिया प्लीज राइट एग्रीरियन रिफॉर्म्स ऑफ अलाउद्दीन खिलजी, है ना। और वो अलाउद्दीन खिलजी के अब्बा का नाम ये था, ये ऐसा हुआ, उसने जलालुद्दीन खिलजी को मार दिया और फिर वो वहाँ देवगिरी से रिदौलत लाया था, उसमें लुटाता हुआ लाया, और उसमें कॉपी जो होती थी उसमें 6 सफ़े इसमें लिख दिया पूरा, और 2 पेजेस में एग्रीरियन रिफॉर्म्स। तो मिन्हाज की जो सल्तनत की तारीख है वो बिल्कुल ऐसी ही है। एक तो मिन्हाज ने पहले से लिखा है, तो वो तो सिर्फ सल्तनत को फोकस नहीं कर रहा मिन्हाज। दूसरे, मिन्हाज के यहाँ वो एनालिसिस नहीं है जो ज़ियाउद्दीन बरनी के यहाँ, मिन्हाज के यहाँ वो डेटा नहीं है कि जो बरनी के यहाँ। बरनी तो मैं नहीं, मेरे जितने टीचर थे प्रोफेसर सैयद नूरुल हसन, प्रोफेसर के निज़ामी और पीटर हार्डी, देवी इरफान अभी, ये सब कहते थे कि बर्नी का कोई जवाब है ही नहीं। बर्नी इज बर्नी, ओके सर। सो नेक्स्ट क्वेश्चन प्राकृत गोयल से है, सर वॉज द इकोनॉमिक कंडीशन ऑफ दिल्ली सल्तनत वॉज ओनली रिटन बाई बरनी इन हिज तारीख-ए-फिरोजशाही और एनी अदर हिस्टोरियन ऑफ दैट टाइम ऑल्सो मेंशंस अबाउट दैट? नो, इट बी नो अदर हिस्टोरियन,
he can't corroborate it with other historians, because basically for writing on, as I said, the opinion of Professor Shabir Nahvi, that the data provided by Bernal is marvelous, is unmeasurable. The type of information is given by Bernal, the analysis of market control, agrarian reforms. For example, Bernal writes that Rowden Crazy abolished the zamindari rights and removed Bhood Mukherjee and Chaudhary. But our historians like Azhar Sharma, they confuse it with Hindus. That he removed Hindus, he didn't remove Hindus. For example, when Indian government abolished zamindari rights, so they removed Hindus or Muslims? Do we say? Do we say anything after 1947, no, when government of India removed zamindars and zamindari rights? Do we say anything? So why we use this logic for Alauddin Khilji, that Alauddin Khilji removed Hindus? Are Baba, who were peasants, Shilpi? Who were peasants at that time? Yes, sir. Who were peasants during this period? Tell me. No, sir. During Alauddin Khilji's period, what was the religion of the peasants? Alauddin Khilji ke zamane mein Musalman the ki Hindu the? सर मुसलमान थे पीजेंट्स और हिंदू सर पीजेंट्स मेजॉरिटी हिंदूज की थी है ना यस यस सर अलाउद्दीन खिलजी अगर खुद मुकद्दम चौधरी हिंदूज को हटा रहा है तो वो आसानी किसको पैदा कर रहा है हिंदू किसानों को हिंदू को तो ये चाहे वो केसलाल हो या एसआर शर्मा हो क्यों क्रिमिनलाइज कर रहे हैं इसको क्यों है ना इसका फायदा स्टेट को मिल रहा है और किसानों को मिल रहा है कि खुद मुकद्दम चौधरी जो बीच में खा जाते थे वो खत्म हो गया और स्टेट को भी फायदा हो रहा है किसानों तो किसान हिंदू है इंटरमीडिएट हिंदू है तो उसे हटा दिया तो इसको कम्युनल क्यों कह रहे हैं क्यों अरे बात सुन जी सर जी So this is quite important. Yes, sir. Sir, I wanted to ask that if I ask you to like compare Minhaj and Bernal, and if I ask you to rate them, what will be your ratings, and according to what? As far as data is concerned, and analysis is concerned. So the Bernal is the first rank historian. There is no parallel, no parallel, not at all. Okay, sir. And sir, what is the difference between Tariq-e-Firozshahi, Fatwa-e-Zahandari, and Hazrat Nama? We don't have Hazrat Nama, so we can't read. We can't give any opinion. So as far as Fatwa-e-Zahandari is concerned, basically during this period, two Islamic scholars have written in India. My ancestor, he was also a Sufi, Mir Seyed Ali Hamdani. He wrote in Kashmir, Zakhiratul Muluk. In Bernal in Delhi, he wrote Fatwa-e-Zahandari for the guidance of the Sultans, political guidance of the Sultans. He wrote in Delhi, and my ancestor, Mr. Lili Amdani, wrote in Kashmir. So these are the political documents for the guidance of the Sultans, how to follow
But even in these two books, you will find that the monarchical institutions are there. Because naturally, you have no solution. There is no way out. Because they were all surrounded by monarchical institutions all around the Muslim world. You can't escape. Okay, sir. Thank you very much. I guess there are no more questions. So, sir, thank you very much for solving our problems, for answering all the questions that have been asked. Thanks a lot, sir, for coming here. Thank you, sir. Thank I'm you. So honored to have you with us, sir. Thank and you. Thank you for being my teacher, sir. Thank you so much. Thank you. Thank you, everyone. Okay, so moving forward to the Raziuddin Akil, sir. Raziuddin Akil, sir, is professor, Department of History, University of Delhi. He completed MA in History in Jamia Millia Islamia, New Delhi, 1993, MPhil and PhD between 1995 to 2000 from Jawaharlal Nehru University. From October 2002 to November 2009, he was a fellow in History in Center for Studies in Social Sciences, Calcutta. His specializations is in medieval and early modern Indian history. He has written 7 books in hand, and to name some of them, Sufism, Culture and Politics, Afghans and Islam in Medieval North India, New Delhi, Oxford University Press 2007, reprinted in 2009, paperback 2012-13. And I would especially like to mention that it was reprinted in 2021 also. Congratulations for this, sir. The next book is Lovers of God, Sufism and Politics of Islam in Medieval India, New Delhi, Manohar 2017, Literary and Historical Practices in Medieval and Early Modern India, co-edited with David Curley, New Delhi, London, Manohar and Routledge 2016, reprinted by Manohar in 2018. I think all the details are not required. This is sufficient for my introduction. Maybe you can just ask me to start, perhaps. Okay, sir. Thank you so much for being coming here, sir. I would like you to enlighten us from your ocean full of knowledge. Please, sir. Mic is all yours. So thank you very much. This is such an interesting program that you have organized, and the topic itself of religious and historical traditions in the Delhi Sultanate and medieval India generally is very, very important and interesting, because we know from the previous presentation by Professor Azizuddin Hussain also that such interesting texts as Fatawa Jahandari or Tarikh-e-Firoshahi or even Tabaqat al-Asri is available for us to be able to study those texts and write history on the basis of those documents which are available from the medieval period. So actually, when we look closely on the literature sources from the Delhi Sultanate period, we understand that there is a vast body of literature that is extant, that is available. Delhi Sultanate ke zamane se ek bahut bada zakhira sources ka hamare paas available hai. Wo historical tradition ya historiography ki shakal mein hai, jaisa ki Tarikh-e-Firoshahi mein dikhta hai, Tabaqat-e-Nasriyya Minhaj ki, ya usse pehle bhi, usse baad middle of the 14th century se bahut sare interesting texts hai. Futuh-us-Salatin ek bahut important text hai, Futuh-us-Salatin, Baizuddin Isami, Tarikh-e-Firoshahi ek aur hai, Shams-e-Raj Atif ki Tarikh-e-Firoshahi hai. अमीर खुसरो का बहुत बड़ा राइटिंग है. अमीर खुसरो वाज एसोसिएटेड विद निजामुद्दीन औलिया दीवान है एंड दिल्ली सुल्तान सुल्तान ऑन द अदर. तो अमीर खुसरो की बहुत बड़ी राइटिंग है.
इब्न बतूता दिल्ली में है, मोहम्मद तुगलक के जमाने में है, एट द टाइम व्हेन बर्नी इज एट द कोर्ट ऑफ सुल्तान मोहम्मद तुगलक, इब्न बतूता इज वर्किंग हियर इन दिल्ली एज ए जज. सो हम ये देखते हैं कि एक बहुत बड़ा लिटरेचर है, कॉर्पस है हमारे पास सोर्सेस का दिल्ली सल्तनत के जमाने से, जिसकी बेसिस पे हम हिस्ट्री को समझ सकते हैं उस पीरियड की. और इसीलिए मुझे लगता है कि ये जो टॉपिक है रिलीजियस एंड हिस्टोरिकल ट्रेडिशंस इन दिल्ली सल्तनत, ये बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है जिसपे हम जिसके कुछ हिस्से को हम यहाँ हाईलाइट कर रहे हैं. प्रोफेसर अजीज हुसैन वाज आल्सो माय टीचर इन जामिया, स्पोक ऑन तारीख ए फिरोजशाही, एंड वी हैव डिसाइडेड इन कंसल्टेशन विद आदित्य चौधरी मैम that I will speak mainly around Sufi literature, but also especially this important text by which is a collection of the discourses of Hazrat Nizamuddin Awliya here in Delhi. This text called Fawaidul Fuad. ये text है, इसका नाम Fawaidul Fuad है. ये Persian text है, और ये early 14th century में Alauddin Khalji और Ghiyasuddin Tughlaq के ज़माने में इसका compilation हुआ है. And it has happened in the lifetime of Nizamuddin Awliya only. इसके जो compiler हैं वो अमीर हसन सिज़ी नाम है, अमीर हसन सिस्तान from सिस्तान, अमीर हसन सिज़ी. और he was a colleague of Amir Khusro. He was also in the army of Alauddin Khalji, and he was also a close disciple of Nizamuddin Awliya. तो ये 500 पेज की इनकी किताब है, पांच पार्ट में है, और तकरीबन 15 साल का उनका डिस्कशन है इसमें, कन्वर्सेशन है 15 साल. ये तकरीबन हिजरी कैलेंडर में 607 के आसपास शुरू करके 1222 तक है. तकरीबन 15 साल इसको अलाउद्दीन खलजी और गियासुद्दीन तुगलक के ज़माने में इसका कंपाइलेशन हुआ है. एंड इन सेवरल इंस्टेंसेस इसकी एडिटिंग करेक्शन निज़ामुद्दीन औलिया ने खुद किया था उसी ज़माने में जब अमीर हसन सिज़ी इसको कंपाइल कर रहे थे. अमीर हसन सिज़ी का नाम सिज़ी इस तरह से है कि अमीर हसन की फैमिली सिस्तान की रहने वाली थी ईरान में, तो सिस्तान से सिज़ी कहलाते हैं, जैसे दिल्ली से दहलवी कहलाते हैं, तो अमीर हसन को अमीर हसन दहलवी भी कहते हैं. तो ये और वो बहुत बड़े शायर भी थे, अलाउद्दीन खलजी के आर्मी में भी काम करते थे, और बाद में वो तुगलकाबाद दौलताबाद औरंगाबाद इस तरफ वो सेटल हुए, जो मोहम्मद तुगलक ने दिल्ली से एक सब्सटेंशियल पॉपुलेशन को रिलोकेट किया था दौलताबाद में. इन द वेक ऑफ दैट ही हैड आल्सो माइग्रेटेड. सो बिफोर ही डज दैट ही हैड कंपाइल्ड दिस बुक, एंड इट इज एन इम्पॉर्टेंट सोर्स फॉर अंडरस्टैंडिंग हिस्ट्री ऑफ सूफिज्म, स्पेशली हिस्ट्री ऑफ चिश्ती सूफिज्म एंड सूफी टीचिंग्स जनरली, जिसकी बेसिस पे हम यहाँ अपनी बात रखेंगे. किस तरह इस तरह के जो टेक्स्ट हैं मलफूजात कहलाता है, डिस्कोर्सेस, इस तरह के टेक्स्ट की बेसिस पे एक अच्छी समझ चिश्ती सूफियों के बारे में और सूफियों के बारे में जनरली डेवलप किया जा सकता है. सो मैं इसमें अभी ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ माय प्रेजेंटेशन आई विल रीड आउट सम पार्ट्स फ्रॉम दिस बुक सो दैट यू विल ऑल्सो हियर what were the original words of Nizamuddin Awliya were like in Persian, and of course I will translate that in English and also present it in Hindustani. This is a text which is published by Urdu Academy. It was published first in 1990-91, and it is published with a simultaneous Urdu translation. So on one side of the page there is Persian text, and another side there is a Urdu translation. This was done by a scholar called a modern Sufi scholar called Khaja Hasan Salim Nizami. He was a keeper of the shrine of Hazrat Nizamuddin Awliya here in Delhi. So therefore, this is part of the Chishti tradition. This is part of the Nizamuddin Dargah activities during annual Urs celebration, when the annual death anniversary of the Sufis are celebrated. Then at the time of Nizamuddin Awliya's death course in Delhi, this text is read out, and this is something of a talismanic thing that if someone is ill can read some parts from this book, or just keeping this book in house is supposed to be
a source of blessing. तो इस तरह के बहुत सारे टेक्स्ट हैं जो हमारे पास अवेलेबल हैं, इनकी बेसिस पे हम सूफियों की तारीख, सूफियों की हिस्ट्री, इतिहास लिख सकते हैं। तो इन जनरल से जिस तरह हिस्टोरिकल ट्रेडिशंस हैं उसी तरह रिलीजियस ट्रेडिशंस हैं। रिलीजियस ट्रेडिशंस को समझने के लिए हमारे पास बहुत सारे लिटरेचर हैं। इन लिटरेचर को हम अलग अलग तरीके से आइडेंटिफाई करते हैं, क्लासीफाई करते हैं। सूफियों का एक बहुत बड़ा लिटरेचर उनकी बायोग्राफी की शक्ल में है। सूफियों की बायोग्राफी लिखी जा रही थी उनके ज़माने में भी, उनके बाद में भी। उन बायोग्राफीज को तस्किराज कहते हैं नॉर्मली, तस्किराज, TAZKIRAS प्लूरल में तस्किराज। तो उन तस्किराज के साथ मसला यह है कि आमतौर पर तस्किराज बाद में लिखे जा रहे थे, तो फिर उसमें बहुत सारी लेजेंडरी स्टोरीज, मिरेकल्स एंड यू नो इन अनअथॉरिटेटिव यू नो अनवेरीफाइड इंफॉर्मेशन भी उसमें डाले गए। तो टू सम एक्सटेंट देयरफॉर दोज बायोग्राफीज कुड बी मिसलीडिंग एट टाइम्स, बट देयर इज ह्यूज कॉर्पस ऑफ बायोग्राफीज ऑफ सूफीज बीइंग रिटन हियर इन इंडिया एट अ टाइम व्हेन बर्नी इज राइटिंग हिज तारीख़े फिरोजशाही। उसी जमाने में यू नो निज़ामुद्दीन औलिया से ही जुड़े हुए एक सूफी फैमिली के अमीर पुर किरमानी ने सीरुल औलिया नाम की एक किताब लिखा है, और काफ़ी काफ़ी मोटी किताब है सीरुल औलिया। दैट टेक्स्ट इज अवेलेबल इन पर्शियन एज ऑल्सो इट इज अवेलेबल इन उर्दू ट्रांसलेशन, बट दिस टेक्स्ट फवायदुल फवाद जो हमने देखा है, ये जो मेन टेक्स्ट है हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया और उनकी टीचिंग को समझने के लिए, दिस टेक्स्ट इज available in Urdu translations, several Urdu translations. It is also available in two English translations. So those, आप में से जो लोग अंग्रेजी पढ़ते हैं, अगर आप सर्च कीजिएगा गूगल यू नो स्कॉलर पे, गूगल बुक्स पे फवायदुल फुआद के नाम पे, या मोरल टीचिंग्स बेनिफिटिंग द हार्ट, या निज़ामुद्दीन औलियाज़ डिस्कोर्सेज, तो आपको डिटेल्स मिलेंगी दो ट्रांसलेशंस की इंग्लिश में। एक को ब्रूस लॉरेंस ने, जो ड्यूक यूनिवर्सिटी में बहुत बड़े स्कॉलर हैं सूफिज्म के, उसको उन्होंने ट्रांसलेट किया है, और वो वहीं से न्यूयॉर्क से छपी हुई किताब है। और दूसरे को जामिया मिल्लिया में एक प्रोफेसर इस्लामिक स्टडीज के होते थे, ज़ियाउल हसन फारूकी उनका नाम है, उन्होंने भी इंग्लिश में ट्रांसलेशन किया है, और शायद ये डी के प्रिंट वर्ल्ड से छपी हुई, दिल्ली से छपी हुई किताब है। तो दोज़ ऑफ यू हु विल बी इंटरेस्टेड फर्दर इन टू इट, अगर आप आगे पढ़ना चाहेंगे तो उस किताब को आप सर्च कर सकती हैं, कि ये बहुत इम्पोर्टेंट सोर्स है। और मेरे ख्याल से, मैंने उसको नहीं देखा है, हिंदी में भी इसका यू नो अनुवाद ट्रांसलेशन है, जो निज़ामुद्दीन दरगाह के इलाके में जो शॉप्स हैं वहाँ मिलती हैं। तो ये टेक्स अवेलेबल हैं। सीरुल औलिया, जैसे मैंने बताया कि बायोग्राफिकल डिक्शनरी है, बायोग्राफीज हैं, और ये मिडिल ऑफ द 14th सेंचुरी से भी लिखी हुई है, वो उर्दू में है, अंग्रेजी में नहीं। तो उसके अलावा और भी तस्किराज हैं। सीरुल आरिफीन एक बहुत इम्पोर्टेंट टेक्स है, अकबर और जहांगीर के ज़माने का एक बहुत इम्पोर्टेंट, सबसे इम्पोर्टेंट यू नो कलेक्शन ऑफ बायोग्राफीज और सूफीज है, उसका नाम अखबारुल अख्यार है, अखबार रिपोर्ट्स अख्यार खैरियत की। तो उसमें भी दिल्ली सल्तनत के सूफियों की बहुत डिटेल्ड यू नो बायोग्राफीज मिलती हैं। हमारा जो मेरे इस प्रेजेंटेशन में जो फोकस रहेगा वो दिल्ली सल्तनत का है, तो फिर मोहिनुद्दीन चिश्ती के हवाले से जो अजमेर में सेटल हुए थे, कुतुबुद्दीन बख्तियार काफी जो मैरोली में जिनकी मज़ार है, जिनके नाम से कुतुब मीनार रखा गया, इसके बाद बाबा फरीद, शेख फरीदुद्दीन गंजशेखर बाबा फरीद, जो गुरु ग्रंथ साहिब में भी जिनके डिस्कोर्सेज, जिनके शब्द श्लोकास नो जिनकी जिनकी कविताएं मिलती हैं, यू नो स्पिरिचुअल यू नो कंपोजिशंस, उनके उनके बारे में हमें इंफॉर्मेशन मिलता है उस जमाने के टेक्स्ट से। बाबा फरीद के डिसाइपल और चिश्ती सूफिज्म में जो उनके सक्सेसर निज़ामुद्दीन औलिया थे है, उनके उनका ये बहुत इम्पोर्टेंट टेक्स्ट हमें अवेलेबल है। और पांचवें इसी सिलसिले में पांचवें बड़े सूफी नसीरुद्दीन चिराग दहली है। आपने सुना है दिल्ली में चिराग दहली जो जगह है, तो नसीरुद्दीन चिराग दहली एक बड़े सूफी रहे हैं, जो निज़ामुद्दीन औलिया के सक्सेसर थे चिश्ती सिलसिले में। सूफी लोग स्पिरिचुअल ट्रेडिशन इन इस्लाम, दे वेर डिवोटेड टू लव फॉर गॉड, एंड बिकॉज दे वेर
love, you know, devoted in their love for God, they would also, you know, love all the creations of God. So, and that's how Sufis could also be very, very popular. So, ye sabhi log, Mohiuddin Chishti, Bakhtiyar Kaki, Baba Farid, you know, Nizamuddin Aulia, और ये नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली चिश्ती सूफी के बड़े सूफियों में गिने जाते हैं. तो उसी ज़माने के सोहरावर्दी सूफी होते थे. बाद के ज़माने में अकबर, यू नो, मुगलों के बाद के ज़माने में लेट 16th century 17th century पादरी सूफी बहुत पॉपुलर हुए हैं. यहाँ पे नक्शबंदी सूफी हुए हैं, सूफियों के और सब ब्रांचेस भी हुए हैं, जिनको शतारी सूफी फॉर इंस्टेंस सेंट्रल इंडिया में, या फिर दौसी सूफी बिहार में बहुत फेमस हुए हैं 14th century से. उनकी भी राइटिंग्स अवेलेबल हैं, उनके थ्योरेटिकल राइटिंग्स अवेलेबल हैं. स्पेशली थ्योरेटिकल राइटिंग सूफिज्म पे एक बहुत इंपॉर्टेंट टेक्स्ट है जो कशफुल महजूब कहलाता है. कशफुल महजूब, ये 11th century में इसको लाहौर में लिखा गया था और इसके ऑथर का नाम शेख अली उजवरी दाता गंज बख्श है. और ये फारसी में सूफिज्म के टॉपिक पे अर्लीस्ट टेक्स्ट है जो लाहौर में लिखा गया है 11th century में. तो इसमें एक बात और जल्दी से कहते चलें कि जो इंडियन पर्शियन में सूफिज्म पे इतना बड़ा लिटरेचर है, और पर्शियन में, इंडियन पर्शियन में बहुत बड़ा लिटरेचर जनरली भी है, इसका एक छोटा सा हिस्सा ही अभी तक हिस्टोरियंस ने स्टडी किया है. बहुत सारे मैन्युस्क्रिप्ट्स हैं, बहुत सारे यू नो एडिटेड वर्जन्स हैं, बहुत सारे उर्दू में अवेलेबल हैं, लेकिन लार्जर डिसमिनेशन इनका नहीं हो सकता है इन टर्म्स ऑफ इंग्लिश ट्रांसलेशन और मेकिंग देम अवेलेबल इन अदर इंडियन लैंग्वेजेस. हालांकि सूफियों ने इंडियन लैंग्वेजेस में भी लिखना शुरू कर दिया था 13th-14th century से ही इंडियन लैंग्वेजेस में सूफियों के लिखे हुए राइटिंग्स मिलती हैं. एक बहुत इंपॉर्टेंट जॉनरा है, यू नो टाइप है सूफी लिटरेचर का, जो 14th century से लिखा जा रहा है, लेकिन 16th century तक आते आते अपने पीक पर पहुँचा है. उसको प्रेमाख्यान कहते हैं, प्रेमाख्यान. And I'm sure all of you have heard about this Premakhyan called you know Padmavat of Malik Muhammad Jaisi. Padmavat. अभी 2-4 साल पहले आपने सुना होगा कि संजय लीला भंसाली ने पद्मावती लेजेंड पे एक you know एक फिल्म बनाया जो बहुत कंट्रोवर्शियल हुई. उसके बारे में सबसे पहले जो लिखा हुआ टेक्स्ट है 15th early 16th century का मलिक मोहम्मद जायसी का है, जो भी एक सूफी थे, नो वो भी चिश्ती सूफी थे, प्रेमाख्यान कहलाता है. तो अख्यान नैरेटिव सेम, सो इट्स अ पोएट्री ऑफ लव. तो कुछ लोगों को ये डाउट होता है और ताजुब होता है कि किस तरह से सूफियों ने मुसलमान होने के बावजूद भी प्रेम की कविता लिखी है, जबकि मुसलमानों के बारे में तासुब ऐसा है आमतौर पर कि मुसलमान या प्रेम की कविता नहीं लिख रहे होंगे. लेकिन हमें पता है कि सूफी जो है किस तरह लैंग्वेज ऑफ लव में डूबे हुए थे, एंड दैट लैंग्वेज ऑफ लव वाज इन रिलेशन टू द डिवोशन फॉर गॉड, यू नो, सो लव फॉर गॉड. एंड बिकॉज एज अ सेड, बिकॉज दे वर डीपली इन लव फॉर गॉड एंड दे बिलीव दैट ऑल अदर थिंग्स हैव बीन क्रिएटेड बाय गॉड, एंड देयरफॉर दे वर आल्सो डीपली इन लव विद ऑल द क्रिएशंस ऑफ गॉड. विच वुड मीन के ये सूफी लोग जो हैं वो कास्ट और जेंडर और रिलीजन और इस तरह के सारे जो बैरियर्स हैं उनको तोड़ करके यू नो लार्जर ह्यूमैनिटी को एक्सेस किया है और वहाँ तक अपनी बातों को पहुँचाया है, अपनी बातों को अपनी प्रैक्टिस से भी पहुँचाया है, अपनी बातों को लिख के भी पहुँचाया है. तो जैसा मैंने कहा, ये मलफूजात हैं, उसके बाद तस्किराज हैं, और फिर थ्योरेटिकल टेक्स्ट हैं, सूफियों की शायरी है, प्रेमाख्यान है, सूफियों के लेटर्स भी हैं जिनको मक्तूबात कहते हैं, सूफी के लेटर्स मक्तूबात कहते हैं, लेटर्स भी लिख करके उन्होंने अपने डिसाइपल्स को, अपने फॉलोअर्स को तक अपनी बात पहुंचाई है. बट सूफीज दे आर मेनली प्रैक्टिसिंग व्हाट दे वर प्रीचिंग. तो सूफियों ने बहुत अपनी अच्छे से दे हैव शोन व्हाट आर देयर डिवोशनल प्रैक्टिसेस, और उनके डिवोशनल प्रैक्टिसेस में अपार्ट फ्रॉम द फैक्ट दैट दीज सूफीज वर मुस्लिम्स, they would be certainly performing namaz and keeping fast and you know all the things which is recommended in Islam theologically. They would be practicing. Sometimes there would be some deviation from it, sometimes there could be some defiance also from it, but mostly Sufis were you know working from within the fold of Islam. Wo shariat ke daire mein rehte hue jo sufi path hai jisko tariqat kehte hain us pe chalte hue khuda ko samajhne, bhagwan ko, ishwar ko, creator ko samajhne ka, un pe knowledge karne ka tariqa, aur wo therefore wo tariqat kehlata hai. to shariat hai, tariqat hai,
मारुफत है, यू नो डिवाइन नॉलेज है, और फिर देयरफॉर हकीकत है, द ट्रूथ रिलेटिंग टू द डिवाइन बीइंग, उस पे वो चल रहे होते थे। ऐसा करने के लिए न सिर्फ ये कि रोज़ा नमाज पे वो डिपेंड करते, बल्कि दूसरे मज़हब के लोगों की भी जो प्रैक्टिसेस थे उनको भी वो अप्रोप्रिएट करते थे। और इसलिए जो योगीज हैं हिंदुस्तान में, संत हैं, उनकी भी किताबों को पढ़ते थे। तो एक बहुत फेमस टेक्स्ट है योगियों की, अमृत कुंड कहलाती है ना, अमृत कुंड, तो पूल ऑफ नेक्टर के नाम से, या बैरुल यू नो बैर हयात के नाम से, या हौज़ुल हयात के नाम से, उस किताब का ट्रांसलेशन करके 15-16 सेंचुरी में लोग उसको पढ़ रहे थे। योगियों की बहुत सारी प्रैक्टिसेस सूफियों ने भी अडॉप्ट किया और उनको अपनी नमाज का भी हिस्सा बनाया। एक बहुत इंटरेस्टिंग प्रैक्टिस अपार्ट फ्रॉम प्राणायाम जो ब्रेथ कंट्रोल करते हैं, उसके अलावा भी एक बहुत इंटरेस्टिंग प्रैक्टिस सूफियों योगियों से और साधुओं से जो सूफियों ने अप्रोप्रिएट किया है, उसको चिल्लाए माकूस कहते हैं, इन्वर्टेड चिल्ला, चिल्ला इज 40। तो इन्वर्टेड चिल्ला, वो इन्वर्टेड चिल्ला क्या है, वो सूफी क्या करते हैं, अपने पैर को रस्सी से बंधवा करके एक पेड़ की शाख से खुद को टंगवा देते हैं, और वो पेड़ जो है एक कुएं के किनारे होता है, तो उनका जो हेड जो है कुएं में झांक रहा होता है, और वो कुआं एक मस्जिद के कोर्टयार्ड में है, और ये काम वो 40 रात तक करते थे। तो 40 रात तक दे वुड फॉर 40 नाइट्स दे वुड हैंग देमसेल्व्स अपसाइड डाउन यू नो विद अ ब्रांच ऑफ अ ट्री व्हिच इज ओवरलुकिंग अ मॉस्क within the courtyard of a mosque, overlooking a well, and they would do it for 40 nights. So ये एकदम से ऐसे देखने में sensational type का होगा, लेकिन उर्दमुखी साधु और बहुत सारे जो समाधि करते हैं तरह तरह के संत, उसी का एक हिस्सा ये भी था। इसके बारे में मशहूर है कि बाबा फरीद ने किया था, और बाबा फरीद को कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जो यहाँ मेहरौली में जिनकी मज़ार है, उन्होंने रिकमेंड किया था कि तुम ये काम करो। तो इससे एक बात ये भी समझ में आती है कि सूफियों ने अपनी अपनी प्रैक्टिस में और टीचिंग में बहुत सारी नॉन इस्लामिक प्रैक्टिसेस को भी अडॉप्ट किया, अप्रोप्रिएट किया, और ये ऐसा करते हुए वो मुसलमान बने रहे। तो ऐसा नहीं कि वो मुसलमान नहीं रहे, अगर वो मुसलमान नहीं बने, जैसे नहीं बने रहे, तो जैसे कि कलंदर और उस तरह के दूसरे जो डेविएंट मिस्टिक थे मुस्लिम ट्रेडिशंस में, वो सन्यासी के साथ, दशनामी सन्यासी और दूसरे साधु संतों के साथ जब मिलके अपनी अपनी प्रैक्टिस करने लगे, तो उन केसेस में जरूर हुआ होगा कि कलंदर सरमदारी का अप्रोप्रिएशन दशनामी सन्यासी में ट्रेडिशन में हो गया होगा। लेकिन ये जो हमारे जो सूफी ट्रेडिशन हैं जिनकी हम बात कर रहे हैं फवाद फवाद के हवाले से, या दूसरे और अथॉरिटेटिव सूफी टेक्स्ट के हवाले से, ये इस्लाम के फोल्ड में बने रहे अपनी तमाम ओपननेस के बावजूद। और इन जब वो ये कर रहे थे तो उन्होंने बहुत सारी चीज़ें अप्रोप्रिएट किया, और उनमें एक दूसरी चीज़ अपार्ट फ्रॉम प्राणायाम और चले माकूस, एक जो दूसरी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट रही है सूफी प्रैक्टिसेस में, वो कव्वाली यू नो सूफी म्यूज़िक की है। और इस किताब में भी सूफी म्यूज़िक पे और उसके कॉन्टेस्टेशन पे, कि जैसे राफुद्दीन बलबन के ज़माने में ये मामला रेस किया गया दरबार के लेवल पे, कि ये निज़ामुद्दीन औलिया और उनसे जुड़े हुए लोग यू नो गाना सुनते हैं और नाचते हैं और ढोल बाजा होता है, उसमें औरतें भी शामिल होती हैं, ये कहाँ तक शरिया शरिया में परमिसिबल हो है। तो उसके लिए आखिर निज़ामुद्दीन औलिया को रासुद्दीन तुगलक के दरबार में जाकर के अपनी म्यूज़िक की जो प्रैक्टिस है उसको डिफेंड करना पड़ी थी। और हमें पता है कि अमीर खुसरो, जैसा मैंने कहा, अमीर खुसरो क्लोजली एसोसिएटेड थे, अमीर हसन सिज़दी थे निज़ामुद्दीन औलिया के, उस ज़माने के बड़े बड़े शायर कव्वाल, ये सब निज़ामुद्दीन औलिया से जुड़े हुए थे। इनके यहाँ महफिले समा होता था, जो बाद में नॉर्मली हम लोग कव्वाली के नाम से उनसे जानते हैं, और ये बहुत पॉपुलर कव्वाली होती थी। आज भी के जो कव्वाली सूफियों, जैसे आपने जो दो दफ़ी हुआ इंटरेस्टेड इन म्यूज़िक, एंड एवरी वन हु हैज़ अ हार्ट मस्ट बी इंटरेस्टेड इन म्यूज़िक, सो कोई भी ऐसा नहीं है जिसको म्यूज़िक का टेस्ट नहीं हो सकता। गधों को भी, ऊँट को भी, चिड़िया को भी, सबको म्यूज़िक का टेस्ट होता है। तो आज भी हम जानते हैं कि कव्वाली एक बहुत इस्टेब्लिश आर्ट फॉर्म है, और ये सूफियों के दरगाह से जुड़ी हुई ट्रेडिशन रही हैं। और नुसरत फतेह अली खान, राहत फतेह अली खान, आबिदा परवीन, बहुत सारे अच्छे यू नो सना मारवी यहाँ इंडिया में, यू नो ज़िला खान,
ये बड़ी अच्छी शायद अवाल हैं, और इनमें सब में यही होता है, लव फॉर गॉड एंड डिवोशन फॉर गॉड, द आइडिया ऑफ लव, यही कंटिन्यूअसली रिट्रेट किया जाता है। इसमें हजरत अली का भी इन्वोकेशन बहुत बहुत होता है। प्रॉफिट के बाद इस्लाम में हजरत अली एंड जेसस, यू नो, ईसा अलैहिस्सलाम इनको कहते हैं मुस्लिम ट्रेडिशन में, क्रिश्चियनिटी के जो जेसस, इन सब के लिए बहुत रेस्पेक्ट है, और ये सब जो है इनमें दिख रहा होता है, कव्वाली की प्रैक्टिस में दिख रहा होता है। सूफियों का एज अ सेट के emphasis hai love for God and love for all his creations, which would mean that Sufis would also claim ke Sufiyon ko Khuda ke ishq mein usi tarah deewana ho jana chahiye jis tarah Majnu Laila ke liye deewana ho karke apna sab kuch barbaad kar deta hai, us level ki intensity chahiye। aur yet Sufiyon ki ye position bahut important rahi hai aur interesting rahi hai, aur is kitab mein bhi hai Fawaid al-Fawaid mein ke सूफी ये समझते हैं कि वो जो है इन देयर मैडनेस फॉर लव फॉर गॉड द सेम इंटेंसिटी एज दैट ऑफ मजनू, दे वर बेटर देन मजनू। और बहुत इंटरेस्टिंग एनिकडोट है इसके बारे में, जो इस किताब में भी हमें देखने को मिलता है, कि जब जब ये निजामुद्दीन औलिया नैरेट कर रहे होते हैं अपने ऑडियंस में बैठ करके कि ये किस्सा कि जब मजनू को ये खबर की गई कि लैला मर गई है, तो मजनू बोलता है कि दुख है मुझ पर कि ऐसे से मैंने दोस्ती ही क्यों की जो मर जाए। तो सूफी ये समझते हैं दैट दे आर इन लव विद गॉड विच इज इटर्नल, एंड देयरफॉर दैट इटर्नल सेटिस्फैक्शन ऑफ बीइंग इन लव विल बी देयर कंपेयर्ड टू मजनू हु डिवोटेड हिमसेल्फ फॉर लैला हु वाज पेरिशेबल। So this is what the distinction that the Sufi what would be making, that love should be of that kind of intensity that Majnu had for Laila, but Majnu wasted himself for Laila because Laila was going to die, whereas if you fall in love, you fall in love with God, which is eternal. So suniye Farsi mein aisa lagta hai Nizamuddin Awliya ke apne alfaz mein ke hum malayam in mani hikayat farmood के मजनूरा खबर करदम के लैला बेमुरद गुफ्त गनामत बरमनस चरा कसीरा दोस्त गिरम के बेमीरद, मुझ पे लानत है शर्म है कि मैंने वैसी के लिए अपना टाइम वेस्ट किया जो और दोस्ती किया जो मर जाने वाली थी। तो ये एक इम्पॉर्टेंट स्टेटमेंट देते हैं यहाँ सूफी लोग कि दैट लेवल ऑफ इंटेंसिटी इज रिक्वायर्ड, एंड येट दैट लेवल ऑफ इंटेंसिटी एंड इन्वॉल्वमेंट इन टर्म्स ऑफ द आइडिया ऑफ लव शुड बी फॉर द इटर्नल गॉड एंड नॉट फॉर दिस वर्ल्डली बीइंग, एंड येट दिस वर्ल्डली बीइंग्स विच आर द क्रिएशंस ऑफ गॉड हैव टू बी रेस्पेक्टेड, एंड नाउ दैट इज नॉट ओनली एंड बियॉन्ड जेंडर एंड बियॉन्ड कास्ट बियॉन्ड रिलीजन बियॉन्ड इवन द कैटेगरी ऑफ human beings and animals. Or to usi tarah se you will know there is a very interesting episode about one of the earliest Sufis which was a woman, Sufi called Rabia Basri. She is from the 9th and 10th centuries, and which is within the first couple of centuries of Islam, the early phase of formative phase of Sufism. Us zamane mein हसन बसरी, राबिया बसरी, जुनैद बगदादी, बायज़िद बस्तामी, ये सब बड़े सूफी होते थे मिडल ईस्ट में। तो बसरा इराक में है, वहाँ एक बहुत बड़ी सूफी होती थी राबिया, उनका नाम था, शी वाज कम्प्लीटली आइकनोक्लास्टिक, और उनको उनका पूरा शहर उनका दीवाना होता था, और वो खुद खुदा की दीवानी थी। तो उनसे रिलेटेड भी बहुत इंटरेस्टिंग एनिकडोट्स इन किताबों में जो हमारे पास हैं सूफियों के मलकुजात और तस्करा इंडिया में, उसमें मिलते हैं एज एग्जांपल्स ऑफ द काइंड ऑफ पर्सन शी वाज। सो वन ऑफ द एनिकडोट्स इज अबाउट हाउ व्हेन आफ्टर राबिया पास्ड अवे, उनके इंतकाल के बाद, मरने के बाद, एक आदमी ने उनको ख्वाब में देखा और देखा पूछा कि जब दुनिया में थी तो कुछ तो नमाज रोज़ा कुछ नहीं करती थी, इस्लाम पे भी नहीं चलती थी, तो अब मरने के बाद खुदा ने आपके साथ क्या सलूक किया? तो बहुत इंटरेस्टिंग जवाब दिया है राबिया बसरी ने कि मुझे तो लगा था कि जितना हम आइकनोक्लासिज्म दिखा रहे थे और डिफाइंस दिखा रहे थे
और शरिया वरिया पे नहीं चलते थे, तो हम तो समझते थे कि हम गए हैं, हमें तो जहन्नम में ही जलाएंगे। लेकिन क्यों, जैसा कि उलमा कह रहे थे जो फतवा देते हैं, तो लेकिन खुदा ने उनको बख्श दिया। और खुदा ने किस बात के लिए बख्श दिया? खुदा ने इस बात के लिए बख्श दिया कि राविया ने बताया कि उनके घर के बाहर देयर यूज्ड टू बी स्ट्रे डॉग, स्ट्रे शी डॉग आउटसाइड हर हाउस विच शी यूज्ड टू फीड एट नाइट। उनके घर के बाहर एक स्ट्रे डॉग था, उसको वो रात को खाना खिलाती थी। तो उस कुत्ते को खाना खिलाने के एवज में खुदा ने राबिया को सारे के सारे गुनाहों को माफ कर दिया और उन्हें जहन्नम में नहीं भेजा। बहुत और भी बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरीज हैं राबिया के बारे में इन टेक्स्ट में, कि जैसे एक बार ये कहते हैं कि ये मुसलमान लोग जो हैं, स्पेशली बिकॉज शी वॉज स्पीकिंग इन द मुस्लिम कॉन्टेक्स्ट ऑफ द यू नो सेकेंड सेंचुरी ऑफ इस्लाम, उसमें वो कहती हैं कि वो शी वॉज फ्यूरियस अबाउट एंड शार्पली क्रिटिकल अबाउट कि किस तरह ये मुसलमान लोग हर चीज़ को जन्नत जहन्नम नमाज रोज़ा की बाइनरीज बना करके रिड्यूस कर देते हैं। तो उस कॉन्टेक्स्ट में एक एनिकडोट उनके बारे में ये भी है कि राबिया को एक दिन देखा पागलों की तरह वो शहर में घूम रही हैं, उनके एक हाथ में एक बाल्टी है जिसमें पानी है और दूसरे हाथ में एक दूसरी बाल्टी है जिसमें उन्होंने आग लिया हुआ है, और फिर बेतहाशा वो घूम रही हैं शहर की सड़कों पर। तो लोगों ने रोक करके पूछा कि क्या हो रहा है, तो उन्होंने कहा कि हम जो ये जो जन्नत की आग है उसको हम बुझाएंगे, इसलिए हम ये पानी लेके जा रहे हैं, जहन्नम की जो आग है उसको बुझाना है, और ये जो जन्नत है उसमें हम आग लगा देंगे, इसलिए हम आग लेके जा रहे हैं, क्योंकि ना ये जन्नत जहन्नम रहेगा, ना ये जो है जन्नत जहन्नम का झगड़ा और गुनाह सवाब और इस पे सारी कंट्रोवर्सी रहेगी। ये जो लोग हैं सिर्फ खुदा का नमाज के लिए नमाज रोज़ा नहीं करते, बल्कि ये जन्नत जहन्नम के लिए करते हैं। So people are not in love with God, they are just, you know, doing it ritually for this perception of heaven and hell. So agar na jannat rahe na jahannam rahe to phir log jo hai khuda ko uske liye parsatish karenge, you know, khuda ki upasna khuda ke liye karenge, they will be in love with God, God is there. So hum ye dekhte hain ke in text mein bahut interesting examples hai jiske through sufis ये दिखाते हैं कि किस तरह एक मॉडल यू नो लाइफ थ्रू सर्टेन स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस एज अ सेट के वो भी रोज़ा नमाज कर रहे हैं, रात भर जागते हैं, तलावत करते हैं, कवाली सुनते हैं, उनके बहुत सारे यू नो चैंटिंग के जिक्र के फार्मूलाज हैं, अल्लाह हु करते हैं, और कवाली तो पूरा डेडिकेटेड टू दैट। ये सब वो प्रॉफेट मोहम्मद के रास्ते पे चलते हुए करते हैं, एंड एट द सेम टाइम बहुत सारी चीज़ें वो डाइवर्स ट्रेडिशन से अप्रोप्रिएट भी कर रही होती हैं, जैसे मैंने कहा कि जोगियों के प्रैक्टिस ले लिया, चिल्ले माकूस में प्राणायाम ले लिया, और बहुत सारी प्रैक्टिस जो हैं उनकी इंडियन कॉन्टेक्स्ट में, और जहाँ भी बंगाल में जाते हैं तो बंगाली सूफी बन जाते हैं, दक्कन में दक्कनी सूफी, पंजाब में पंजाबी सूफी, वहाँ के लोकल जबानों में बात करना शुरू करते हैं। आज भी के जो हिंदुस्तान में आप जहाँ भी जाइए वहाँ की लोकल लैंग्वेज होती है, लोकल लिटरेचर होता है, उन लोकल लैंग्वेज और लिटरेचर में बहुत पहले से 14th सेंचुरी ऑनवर्ड्स आप देखिएगा कि सूफियों का एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है इन द मेकिंग ऑफ दोज लैंग्वेजेस एंड लिटरेचर। एंड द अदर थिंग देयरफॉर इज दैट ये जो कम्युनिटी रिलेशंस है सोशल और कल्चरल कंट्रीब्यूशंस में, स्पेशली के जहाँ पे मज़हब के नाम पे टेंशन्स एंड कॉन्फ्लिक्ट और इस तरह की सिचुएशन होगी, वहाँ सूफियों की पोजीशन रिकंसिलिएशन की दिख रही होती है। हालांकि एक्सेप्शन भी हो सकते हैं, कुछ सूफी ऐसे भी हो सकते हैं कि स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल पोजीशन ले रहे होंगे विद रिगार्ड टू इस्लाम एंड इस्लामिक प्रैक्टिस और पोलिटिकल इस्लाम। यू नो देयर इज पोलिटिकल इस्लाम, देयर इज स्पिरिचुअल इस्लाम, देयर इज कल्चरल इस्लाम, देयर आर विजुअल प्रैक्टिसेस इन इस्लाम, so it is possible that some Sufis would be taking, you know, a strong political position. You know, Akbar Jahangir ke zamane mein Sheikh Masrindi would take a very strong position. 18th century mein Shah Waliullah, you know, Nafsani Sufi hain, he would also take a very strong political position. But in general, you will find that Sufis are like ascetics, not ascetic entirely, that they would just leave the world, but they would still call it renunciation, you know, tarke duniya. And Turkey dunya would mean
यू नो विदड्रॉइंग फ्रॉम द मटीरियलिज्म ऑफ द वर्ल्ड, कि दुनिया की ख्वाहिशात से विदड्रॉ करके, दुनिया की मारामारी से विदड्रॉ करके एक एक यू नो सिविल कल्चर्ड प्रॉपर लाइफ भी पॉसिबल है, जहां आदमी खुद को डेडिकेट करेगा फॉर द लव ऑफ गॉड. तो ये बिल्कुल एक तरह से यू नो दीज आर डेडिकेटेड पीपल, दे कुड आल्सो बी दिस वर्ल्डली पीपल. सो ये दुनिया में है और फिर दुनिया की मारामारी से आजाद आजाद है. तो जब हम इस तरह के टेक्स्ट पढ़ते हैं और इसके तो जिसकी बेसिस से बहुत सारे अच्छे हिस्टोरियंस ने काम किया है, अभी पिछले पिछले प्रेजेंटेशन में मोहम्मद अदीब का नाम कई बार मेंशन किया गया, प्रोफेसर नूरुल हसन का नाम, के निजामी, इन सभी स्कॉलर्स ने सही रहता है. अब्बास रिज़वी का बताया कि उन्होंने ट्रांसलेशन किया है बगई के तारीख पेशाई और दूसरे टेक्स्ट का हिंदी में. इन सभी स्कॉलर्स ने इस तरह के टेक्स्ट को जो मलफूजात हैं फवाद और खैर मजालिस नसीरुद्दीन चिराग तहरी के मलफूजात का कलेक्शन है, इनकी बेसिस पे बहुत यू नो बहुत इंटरेस्टिंग काम किया है. सो मोहम्मद अबीब, के निजामी, and before that you know Nurul Hasan, Sayyid Akhtar Abbas ji, in logon ka achha kaam hai sufism pe. uske alawa Simon Digby ke bare mein keh rahe the, Simon Digby hain, Richard Eaton hain, Bruce Lawrence, Richard Eaton ne Sufism of Bijapur ek achhi kitab hai unki, Baba Farid ke hawale se Punjab pe ek achha article hai, Islam in Bengal pe unki ek kitab hai. और फिर बाद के ज़माने में भी सब्सिक्वेंटली स्कॉट टूगल एक हिस्टोरियन है, उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है. उन्होंने होमोसेक्सुअलिटी इन इस्लाम के हवाले से सूफिज़म में भी वो देख रहे हैं, नॉट सो मच होमोसेक्सुअलिटी बट होमो इरोटिक फैसिनेशन, जिसमें सेक्स नहीं है बट होमो इरोटिक फैसिनेशन पॉसिबल है, उस पर उन्होंने लिखा है. और भी हिस्टोरियन, नाइल ग्रीन एक हिस्टोरियन है जिन्होंने औरंगाबाद के सूफीज के बारे में लिखा है 16th-17th century, 18th century. तो इन ये जो मॉडर्न स्कॉलर्स हैं इन्होंने इस तरह के टेक्स्ट का इस्तेमाल किया है, जैसे कि ये फवादी फवाद है. और जैसा कि मैंने बताया कि इसमें बहुत इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन है, ये मजनू वाला एपिसोड मैंने आपको बताया, इसी मजलिस में विच इज़ बीइंग रिकॉर्डेड बाय अमीर हसन सिज़दी, उसमें निज़ामुद्दीन औलिया ने इंद्रप्रस्थ में इंद्रपथ कहलाता है जो इंडिया गेट का इलाका है आज के ज़माने में, वहाँ एक सूफी होती थी और उनका मज़ार अभी भी है, जो आप में से जो लोग सेंट्रल दिल्ली टूअर साउथ दिल्ली उनका अंदाज़ा है, ओबेरॉय होटल है वहाँ पे उनका उनकी मज़ार अभी भी फातिमा शाम कहलाती है. 13th और early 14th century की ये बहुत बड़ी सूफी हैं, बाबा फरीद के ज़माने की और निज़ामुद्दीन औलिया के ज़माने की भी. तो बीवी फातिमा शाम के बारे में भी बहुत इंटरेस्टिंग कन्वर्जेशन इस टेक्स्ट में भी फवाद फवाद में भी देखने को मिलता है, कि किस तरह उनके बारे में वो लोग बहुत ताजुब करते थे कि ये तो औरत है और ये सूफी कैसे हो सकती हैं. तो लोगों ने कहा बताया कि नहीं, औरत भी सूफी हो सकती हैं, औरत को भी खुदा ने बनाया है. और यहाँ ये इतना जरूर कह दिया कि हाँ ठीक है, सूफीज़म जो है तसव्वुफ को हिंदी में कहते हैं, उर्दू में कहते हैं सूफी मत या सूफीवाद, ये एक मर्दानगी का काम है, जो खुदा के लिए मर मिटने वाला काम है इस तरह का, तो ये मर्दानगी का काम है. और तो बीवी फातिमा शाम को को औरत की शक्ल में एक मर्द ही बनाया गया था, शी इज ऑल्सो शी इज अ मैन इन द गार्ब ऑफ अ वुमन, इस तरह से उसको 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 पेश किया. तो बहुत इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन है इसके बारे में, कि ये लिखते हैं अमीर हसन सिज़दी के जिस दिन वो उनसे मिलने के लिए गए हैं निज़ामुद्दीन औलिया, वो जुमा की रात थी यानी जुमरात, और वहाँ एक लिखते हैं कि कोई औरत खिदमत में आई और बैठ की और औरतों की सलाहियत के बारे में बहुत से नुक्ते बयान करना कि औरतें बहुत सलाहियत वाली होती हैं और ये दिस इज़ अ डिफरेंट पोजीशन फ्रॉम द यूजुअल कंजर्वेटिव उलमा पोजीशन दैट औरतों को वो डिसमिस करेंगे. लेकिन यहाँ एक दूसरी पोजीशन है कि औरतें भी सलाहियत वाली होती हैं, औरतों को भी खुदा ने बनाया है. और इसी दरमियान फरमाया कि बी फातिमा शाम के बारे में कि एक खातून थी इंद्रपथ में, उनको फातिमा शाम के नाम से पुकारते थे, बड़ी बाइफत और बासलाहियत थी और कई बार बाबा फरीद जो उनके उनके ये थे रिसेप्टर थे उनकी ज़बान मुबारक पर आया कि वो औरत एक मर्द है जिसको औरतों की सूरत में भेजा गया है. तो इट इज़ समवॉट डिस्क्रिमिनेटरी स्टिल दैट अ वुमन इज अ वुमन एंड दिस रिकॉग्नाइज दैट शी कैन ऑल्सो बी अ कैपेबल पर्सन बट दिस इज द पोजिशन दैट शी इज अ मैन इन द गार्ब ऑफ अ वुमन.
जल्दी से मैं इसको आपके म्यूजिक के लिए इसको फारसी में सुनाता हूँ कि इस किताब से फ़ज़ाइल फ़ुआद से के बाद अज़ान चुन शब दरामद शबे आदिना बूद औरती बखिदमत ईशान आमद तो बैठ कर। उस दिन जुमरात की रात थी, एक औरत आई और वो निज़ामुद्दीन औलिया की मुरीद बनती है। तो निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह खानका में जमात खाना में उनके रहते हुए औरतें भी आकर के निज़ामुद्दीन औलिया की मुरीद बनती थी। दर समय सलाहियत औरत प्लूरल ऑफ औरत औरत बिस्यार फायदा बयान कर दर इन मयान फरमूद के औरती बूद दर इंदर पर फातमा नाम गुफ्तंदी दर गायत इफ्फतो सलाहियत चुनान के बारहा बर लफ्ज़े मुबारक के शेखुल इस्लाम फरीदुद्दीन कचला सरलजीज दफ्ते बूद के ऑन जन मर्दीस के उरा दर सूरते जनान फरस्तादे अर्ज। तो उन्होंने बताया कि बाब फरीद कहते थे कि वो औरत एक्चुअली औरत की शक्ल में मर्द थी। इस तरह से उसको पेश किया है। और भी बहुत इंटरेस्टिंग कन्वर्जेशन है इस ताल्लुक से। और ये कहते हैं कि जब इस तरह की औरतें फातिमा बीवी शाम की तरह की औरतें वैसी होती हैं जैसे जैसे और उनको उसी तरह रेस्पेक्ट करना है, वैल्यू करना है और वेनरेट करना है, इवन डरना है, जिस तरह से जैसे जंगल में शेर होते हैं। तो उसके बाद बताया है कि जब शेर जंगल से निकलता है तो कोई नहीं पूछता कि ये शेर नर है या मादा है, शेर है या शेरनी है, यानी सब भागते हैं डरते हैं। यानी बात तो जब है कि आदम का फर्जंद ता तो तकवा में मशहूर हो चाहे मर्द हो चाहे औरत। तो वेरी क्लियर स्टेटमेंट इज बीइंग मेड हियर दैट इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट दैट अ पर्सन इज अ मैन और वुमन, इफ दैट पर्सन इज कैपेबल दैट पर्सन हैज टू बी रेस्पेक्टेड, यू नो, एज एज द केस विद बीवी फातिमा साहब। तो वो कहते हैं कि बाद अज़ान फरमूद के चुन शेर अज बीशे बैरून आए कसी न पूछ सके इन शेर न रस्त या मादा, यानी मी बारत के फर्जंदे आदम बेतातु तकबा मारूफ आए खा मर्द बाशद खा जन। तो जब शेर जंगल से निकलता है और दहाड़ता है तो सब लोग पूछते नहीं है कि ये मादा है या नर है और उसको फिर रेस्पेक्ट करते हैं इसीलिए। और फिर उसके बाद एक और इंटरेस्टिंग दो और इंटरेस्टिंग चीज़ें इसमें इन्होंने कहा है कि एक ये कि हम एंड देयरफॉर यू नो द वैल्यू ऑफ कंपनी, वैल्यू ऑफ द कंपनी ऑफ द राइट पीपल, आप जिसके साथ रहिएगा। कबीर ने भी कहा है कबीरा संगति साधु की जोगिंदरी को बास। तो उसी तरह आप किसके साथ रहते हैं अकॉर्डिंगली उसी तरह से आपकी पहचान होगी। आपके दोस्त अच्छे होंगे तो आपके अच्छों में गिनती होगी, अगर आपके दोस्त खराब हैं तो आपकी खराब खराब में गिनती हो सकती है। और इस पे सूफियों की पोजीशन ये होती, ये पोजीशन है कि अच्छों के साथ रहोगे तो अच्छी में गिनती होगी। और इसीलिए वो चाहते हैं कि अच्छे के साथ रहो। अच्छे से मुराद यहाँ क्या है, अच्छे से मुराद यहाँ है कि जो खुदा के इश्क में गर्क है वही वही अच्छा है। तो उस ताल्लुक से बहुत इंटरेस्टिंग बात किया है उन्होंने। ये कहा है कि अब ये एक शेर है एक्चुअली, निजामुद्दीन औलिया ने एक शेर सुनाया है जिसने कहा है कि हिंदुस्तान में आशिकों के साथ बैठो और आशिकी का गम खाओ, आशिकों के साथ बैठो और आशिकी का गम खाओ, और जो आशिक ना हो उससे कुर्बत कम रखो, यू नो। और फारसी में कहते हैं कि आशिकान नशीन गमे आशिकी गजीन बहर के नीस आशिक कम शो बा ऊ करीम, जो आशिक नहीं उससे करीब जाओ जाओ नहीं या कम से कम कम हो। और ये इन्होंने कोट किया है, ये कहा है कि ये शेर जो है अबू सईद अबुल खैर का, जो उससे पहले के 11th सेंचुरी के सूफी हैं। फिर एक और एक जगह और फिर से वो जो बीवी फातिमा साम के बारे में हम कह रहे थे, फिर से दोबारा उनके बारे में इंफॉर्मेशन हमें देखने को मिलता है इसी फवायदुल फवाद में, जिसके साथ हम ये कहा ये अपना प्रेजेंटेशन खत्म करेंगे। तो क्योंकि देयर विल बी टाइम टू टेक क्वेश्चंस परहैप्स। तो इसमें इंटरेस्टिंग एनिकडोट ये है इसमें कि फिर कहा कि ये इंद्रपथ में ये बीबी फातिमा साम बहुत यू नो बहुत फेमस सूफी थे,
थी, लोग बहुत चैरिटी वो करती थी, बहुत लोगों को खाना खिलाती थी, हज भी किया हुआ था, 13th सेंचुरी में हज करने के लिए गई थी, वहाँ से आकर के उन्होंने चैरिटी चलाया था अपने, लोगों के खाना पहुँचाते थे। इवन बाबा फरीद के भाई दिल्ली में रहते थे, उनके यहाँ खाना पहुँचाते थे उन जमाने में जब उनके यहाँ खाने को पैसे नहीं होते थे, और वो शायरी भी करते थे, शायरी में बहुत साफ साफ कहते थे, बहुत सारे दीवाने लोग उनके पीछे पड़ते ये फातिमा साहब के सामने के पीछे पड़ते तो उनको भी ये कहते हैं कि तुम तो आशिकी की बात करते हो और फिर तुम जान खाते हो, ठीक है, तो तुम जो है तुम कैसे आशिक हो। और इंटरेस्टिंग, सबसे इंटरेस्टिंग बात जो इसमें इन्होंने कहा है खुद निजामुद्दीन औलिया ने, कि एक बार जब उनसे मिलने के लिए गए थे तो वहाँ एक दूसरे साहब भी थे, और वहाँ भी फातिमा साहब ने कहा निजामुद्दीन को कि तुम इनकी बेटी से शादी क्यों नहीं कर लेते। तो फिर निजामुद्दीन ने उसको हेज किया, बोला कि हम बाबा फरीद के यहाँ थे, वहाँ जोगी भी आते थे और जोगी कुछ बता रहे थे कि किस तरह के हर वक्त का एक कैरेक्टर होता है, और जब कॉन्सेप्शन होता है आदमी का उस वक्त वो जो कैरेक्टर है उस वक्त का उस आदमी के अंदर चला जाता है, इसलिए हर आदमी अलग अलग तरह के कैरेक्टर्स बनते हैं, वो कैरेक्टर उनके वक्त में ही कंसेप्शन के वक्त ही लिखा जाता है। तो फिर बाबा फरीद ने कहा कि तुमको इस तरह की चीज़ों से कोई मतलब नहीं रखना चाहिए, तुम तो खुदा से जुड़े हुए हो, तुम शादी ब्याह वगैरह और ये सब की बात क्यों कर रहे हो। तो जब ये एपिसोड निजामुद्दीन औलिया ने भी फातिमा साहब को सुनाया तो उन्होंने कहा कि बहुत अच्छा, क्या मैं समझ गई कि तुम जो है ये बहाना है, अच्छा बहाना है कि जिसकी बेसिस पे तुम शादी नहीं करना चाहते हो। फिर उन्होंने ये भी कहा कि मैं इस आदमी को जो आया था जिसकी बेटी के लिए हम कह रहे थे कि तुम उसको शादी कर, उससे शादी कर लो, उसका भी दिल बहलाने के लिए कह रहे थे कि देखो ये लड़का है अच्छा है तुमको कि शायद इससे आपकी बेटी की शादी हो सके। लेकिन ये सूफी थे और सूफी लोग जो है शादी नहीं करना चाहते थे, हालांकि सूफी ने शादी किया है, निजामुद्दीन वाले ने शादी नहीं किया, समझते हैं कि रात भर का डिवोशन है, प्रेयर्स है, उसमें ये शादी और फैमिली ये सब उनके उनको वो डिस्टर्ब करेंगे। इसलिए प्रोफेटिक ट्रेडिशन में है कि शादी करो, फैमिली मेंटेन करो एक्सेट्रा, लेकिन सूफी बावजूद इसके वही कहते हैं कि प्रॉफिट के रास्ते पे चल रहे हैं, लेकिन बहुत सारे सूफियों ने शादी नहीं करना चाहते थे, और उसी तरह से जिस तरह से निजामुद्दीन औलिया ने नहीं किया, नसीरुद्दीन चिराग दहली ने भी नहीं किया, बाबा फरीद ने कई शादियाँ की, बाबा फरीद की एक बीवी गयासुद्दीन बलबन जिसका नाम दिया जा रहा था उसकी उनकी बेटी थी, हालांकि बलबन उस वक्त सुल्तान नहीं बना था, वो उलुग खान के नाम से पिछले सुल्तान नासिरुद्दीन महमूद का नायब हुआ करता था। तो कई सूफियों ने बहुत सारी कई शादियां करी, चार ही परमिसिबल हैं निकाह में एक एक करके, और कई सूफियों ने शादी नहीं की कि उनको दे वांट टू बी फुल टाइम सूफी डेडिकेटेड टू लव ऑफ गॉड, और फिर दूसरी दुनियादारी से उनको कोई मतलब नहीं था। सो जो कि मेरा टाइम निकल रहा है जल्दी से हम खत्म करेंगे अभी, और देयर आर क्वेश्चंस आई कैन रिस्पॉन्ड टू दोस क्वेश्चंस, थैंक यू। थैंक यू सो मच सर फॉर योर प्लीजिंग एंड इंफॉर्मेटिव वर्ड्स, आल्सो सर आपकी जो शेर आपने जो भी कहा वो काफी इंटरेस्टिंग थे। So, moving forward, if anybody is having any kind of question, please give it in the chat box. If you have any questions, you can ask maybe. You begin with your questions. Yes, sir, sure. So, sir, the very first question I have, that is, sir, did sources like Malfuzat help in preparing historiography of Delhi Sultanate? Yes, Malfuz texts like Fawaid al-Fuwad, which was compiled in the time of Nizamuddin Aulia, and this is the time of Alauddin Khalji and Ghiyasuddin Tughlaq. So even for political issues, texts like this, as also Khairul Majalis, which is a collection of discourses of Nasiruddin Chiragh Dehli, who was a successor of Nizamuddin Aulia. These texts are very important source because these are straight from the mouth of the Sufis. And these are Sufis which were very, very important figures in their own time. Zia Barni, as Aziz Sahib was saying, was writing his Tarikh-e-Firoshahi at the Nizamuddin Dargah.
Amir Khusro is closely associated with Nizamuddin, Hazrat Nizamuddin. The fact that 1325, when Nizamuddin dies, Amir Khusro also dies. You know, he was so attached to him. Amir Hasan Sizi was in the government of the वही सीरी जो बता रहे थे, सीरी में छावनी थी, छावनी में रहते कई बार, फिर ये शहर में रहते. ये लोग इस तरफ रहते थे जो आज का हुमायूं टूम और निजामुद्दीन का इलाका, इधर रहते थे रियासपुर में निजामुद्दीन और. सो हम ये कह रहे हैं कि ये जो टेक्स्ट है तबादुल फवाद और खैरुल मजालिस और ये भी तस्किराज भी, जैसे सीरुल औलिया है 14th सेंचुरी में या अखबारुल अख्यार है 16th सेंचुरी में, ये टेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट है. इनफैक्ट तस्किराज तो एक्चुअली एक हिस्ट्री है, जैसे बायोग्राफिकल डिक्शनरी होती है, चरित होती है, हर्षचरित है, ठीक है, या फिर पोलिटिकल क्रॉनिकल्स हैं, और फिर यह तारीख, तारीख फिरोशाही जैसे टेक्स्ट है, उसी तरह से तस्किराज भी है. जो प्रॉब्लम यह है कि तस्किराज में बहुत सारी इंफॉर्मेशन, क्योंकि वो डिवोशनल लिटरेचर होता है, तो बहुत सारे लेजेंडरी इंफॉर्मेशन, लेजेंड्स होते हैं, बहुत सारे स्टोरीज, मिरेकल्स, और मिरेकल्स सेंट्रल हैं सूफी ट्रेडिशन में, क्योंकि लोग क्यों निजामुद्दीन के यहाँ या मोइनुद्दीन चिश्ती के यहाँ हर जगह क्यों जाते हैं, वहाँ जाके मन्नतें मांगते हैं, अपनी विधवा मांगते हैं कि यू नो हमें नौकरी मिल जाए, हमें बेटा बेटा पैदा हो जाए, बेटी की शादी हो जाए, यू नो कोई बीमार है वो अपनी बीमारी ठीक करवाना चाहता है. तरह तरह के लोग जो है कि उनके अरमान लेके पहुंचते हैं और मन्नतें मांगते हैं, और फिर वो कहते हैं हमारी मन्नत पूरी होगी तो हम चादर चढ़ाएंगे. तो पीपल एक्चुअली यू नो वेनरेट सूफी सेंट्स फॉर देयर मिरेकल्स, यू नो सपोज मिरेकल्स, लोग इसीलिए जाते हैं. और कुछ लोग जाते हैं क्योंकि उनको दिल की शांति मिलती है, वो वहाँ कव्वाली सुनते हैं और वहाँ एक स्पिरिचुअल एनवायरनमेंट होता है जो उसमें वो सोक कर लेते हैं, और जिससे फिर वो दुनिया के गम से उस पीरियड के लिए जब वो वहाँ बैठते हैं तो आज़ाद हो जाते हैं. लोग ये भी समझते हैं कि अगर वो वहाँ जाएंगे तो उनके यहाँ कोई बुखार है, किसी तरह का फीवर है, तो वहाँ स्पिरिचुअल हीलिंग भी होती है, क्योंकि वो तावीज़ देते हैं, गंडा देते हैं, फूकते हैं, और ये सब भी एक तरह से ये पॉपुलर मेडिसिन का हिस्सा होता है. फिर वो दवा भी देते हैं, लेकिन वो तावीज़, गंडा, यू नो झाड़ फूक, ये सब वहाँ पे होता है. और लोग ये समझते हैं कि वहाँ जाने से फायदा होता है. जुमरात के दिन आप देखिएगा शाम में, थर्सडे इवनिंग को देख फ्राइडे को, बहुत लाइन लगती है दिल्ली में मजारों पे, रोड साइड मजार है, वहाँ भी लोग वहाँ पे लाइन लगती है, लोग थुकवाने के लिए, तावीज लेने के लिए, या वहाँ पे कुछ प्रसाद वगैरह मिलेगा, शिरनी मिलेगी उसके लिए. तो ये सुपर, ये बहुत ही पॉपुलर ट्रेडिशन है, और ये इसकी हिस्ट्री हमें उन टेक्स्ट में देखने को मिलती है जो टेक्स्ट इस तरह के हैं कि जिसमें कहा गया है कि एक हुजूम आता है पब्लिक का बाबा फरीद के यहाँ, निजामुद्दीन औलिया के यहाँ, जो कंटिन्यूअसली वो मांग रहे होते हैं ताबीज दीजिए, मेरा बेटा बीमार है, मेरी बेटी बीमार है, उसको बुखार आ रहा है, कोई ताबीज दीजिए. यहाँ तक कि वो रेलिक्स भी रखते हैं, बाबा फरीद का एक बाल निजामुद्दीन औलिया ने रखा हुआ था, वो बाल को एक पुड़िया में बांध करके अगर किसी बीमार आदमी के तकिया के नीचे रख देते तो उसकी बीमारी खत्म हो जाती है, और फिर वो लाके वापस दे देते हैं निजामुद्दीन. तो रेलिक्स बिनों के रिलीज भी काम आते हैं. तो ये पॉपुलर बिलीफ का हिस्सा है. as you know, in our scientific times, modern times, there will be questions raised कि ये क्या चीज़ है, ये तो बिलीफ है, और इन बिलीफ की क्या साइंटिफिसिटी है. लेकिन जब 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 मॉडर्न मेडिसिन कोलैप्स कर जाता है, as we know during corona time, when modern medicine collapse कर जाता है, तो लोग जाते हैं मंदिरों में, जाते हैं मस्जिदों में, जाते हैं बाबाओं के पास जाते हैं, कुछ वो झाड़ फूक ये सब अपना मांगते हैं, वो आदमी डेस्परेट होकर ये सब कोशिश करता है. तो इसका ये मतलब नहीं कि ये बाबा लोग जो है सब बेवकूफ़ बनाते हैं, क्योंकि ये पूरा एक बहुत पुराना ट्रेडिशन है हिंदुस्तान में, इस्लामिक ट्रेडिशन भी है, योगिक ट्रेडिशन है, संतिक परंपरा है, और दुनिया में हर जगह फोक मेडिसिन है, और इनकी हिस्ट्री तो बहुत पुरानी है. और जब वो लिखा हुआ मिल जाएगा हमें 13th सेंचुरी से, 14th सेंचुरी से, इस तरह के टेक्स्ट में, तस्किराज में, या फिर फवादुल फवाद जैसे टेक्स्ट में, तो हम तो उसको मानेंगे इम्पोर्टेंट हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन, और जिसके बारे में हिस्टोरियंस को भी कॉन्सेंसस है कि अगर बर्नी यही इन्हीं इसी बात को बर्नी अपनी तारीख फिरोशाही में लिख रहा है कि अलाउद्दीन खलजी के ज़माने में बहुत मैसिव दिल्ली में रिलीजियोसिटी थी, और उसकी वजह यह थी कि सारा शहर निजामुद्दीन औलिया का डिसाइपल बन गया था, ठीक है. तो फिर हम कॉरोबोरेशन भी होता है पोलिटिकल लिटरेचर से, सूफी लिटरेचर से. रेहला में इब्ने बतूता कंटिन्यूअसली बात कर रहे हैं सूफियों के बारे में. तो ये इसकी बेसिस में हम लोग हिस्ट्री लिख सकते हैं, पॉलिटिकल हिस्ट्री, सोशल हिस्ट्री, कल्चरल हिस्ट्री, लिटरेरी हिस्ट्री, ये सब हम कर सकते हैं. Okay, sir. Thank you. Sir, the next question is from Prachi Dhoot, and she's asking, what was the impact of Delhi Sultanate on the Mughals?
Impact of the Delhi Sultanate on the Mughals. Yes, sir. This is an important question because you see, Mughals came early in the 16th century. Babur founded the empire here, but Sher Shah and the other Afghans were able to drive away Humayun. But Humayun was able to come back, and subsequently Akbar established the Mughal Empire on a firm footing. And from late 16th century, 17th century, we have a very strong Mughal system, and Mughal Empire was established. So what were the political antecedents, political antecedents for the Mughals? So Mughals were the fact that the Mughals, Indian Mughals, Babur, Humayun, Akbar, Jahangir, Shahjahan, Aurangzeb, and then the 18th century later Mughals, their own, they were both connected from their mother side and father side to Genghis Khan and Taimur. So these were, therefore they were descendants of, so there were some Mongol elements in them, Chagatai, one of the sons of Genghis Khan, Chagatai Khan. So they apni maa ki taraf se Chagatai Khan ke descendant hai, aur apne father ki taraf se ye Taimur ke descendants hai. So chunke Taimur ne Delhi ko conquest kiya tha, to ye Babur wagaira ki position ye thi ki ye hamare dada ki jagir hai Hindustan, kyunki Taimur ne isko conquest kiya tha. To ek phir Mughals kya karte hain, Mughal Chengezi legacy ko follow karte hain, Mughal Taimuri legacy ko bhi follow karte hain, Mughal phir Delhi Saltanat ki jo actual political practice hai usko bhi follow karte hain, aur phir Jahangir ke zamane se Akbari legacy ko bhi follow karte hain, aur phir Jahangir usme apna element bhi lata hai, theek hai. Aur phir Aurangzeb ke zamane tak hum dekh rahe hain ki Aurangzeb ke zamane tak ye dekhne mein bahut saaf saaf mil raha hai ki Aurangzeb Islam ko bhi invoke kar raha hai, पॉलिटिकल इस्लाम को भी इन्वोक कर रहा है. फॉर द कॉन्क्वेस्ट वी नो दारशुको और फिर अपने दूसरे भाइयों को उसने मरवाया है फॉर जस्टिफिकेशन ऑफ कैप्चरिंग पावर इन द नेम ऑफ रिलीजन एज ऑल्सो फॉर रूलिंग ऑल्सो सब्सिक्वेंटली व्हेन देयर इज क्राइसिस क्राइसिस इन जागीर क्राइसिस ऑफ कॉन्क्वेस्ट एटसेट्रा देन ही वुड वंस अगेन यूज द नेम ऑफ रिलीजन. सो सिमिलरली मुगल्स प्रीवियसली ऑल्सो फ्रॉम बाबर टाइम ऑल्सो एंड अकबर टाइम ऑल्सो दे वुड ऑल्सो इन्वोक रिलीजन ऑफ इस्लाम. तो मुगलों के यहाँ दिल्ली सल्तनत का इन्वोकेशन है क्योंकि एस्टैब्लिश प्रैक्टिस है. शेर शाह का प्रैक्टिस ऑलरेडी अकबर ने अप्रोप्रिएट किया विद सम मॉडिफिकेशन से. शेर शाह पिछले जमाने के जो प्रैक्टिसेस थे उनको मॉडिफाई करके आगे आगे बढ़ाता है. तो एक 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 बहुत लंबी हिस्ट्री है उस कॉन्टिन्यूटी की. एंड टू एन एक्सटेंट इवन दिल्ली सुल्तान सबसिक्वेंटली इन द लेट 16th सेंचुरी मुगल्स आल्सो वुड बी इन्वोकिंग सुल्तान महमूद ऑफ गजनास कॉन्क्वेस्ट. कि वो ये कहेंगे जैसे बर्नी ने फतेहबाज जहांदारी में ये कहा है कि ये जो दिल्ली के सुल्तान हैं सब सुल्तान महमूद अफ गजना की औलाद में से हैं. और फिर उनको ये नसीहत करता है कि सुल्तान महमूद के बेटों तुम समझो कि सल्तनत के लिए क्या अच्छा है और इसके बारे में सुल्तान महमूद ने क्या कहा है. और फिर वो लंबे लंबे सरमोन्स देते हैं उसको, बहुत उसको प्रवचन देते हैं कि ये करोगे तुमको आर्मी के लिए करना पड़ेगा, मार्केट रेगुलेशन के लिए करना पड़ेगा, सल्तनत का ये पावर होता है, ठीक है तुम इस्लाम पे मत चलो लेकिन पब्लिक को इस्लाम का ध्वज बना के रखो, ये सब इस तरह का इन्फॉर्मेशन देते हैं. सो एक कॉन्टिन्यूटी वहाँ पॉलिटिकल आइडियाज की कॉन्टिन्यूटी क्लियरली देखने को मिलती है दिल्ली सल्तनत से मुगल पीरियड में और जिसको वो इन्वोक भी कर रहे हैं इन सारे ट्रेडिशंस को. ओके सर. सो सर नेक्स्ट क्वेश्चन इज आल्सो फ्रॉम प्राची दूत एंड शी इज ग्रीटिंग यू फॉर टुडे एंड शी सेड दैट आई एम क्यूरियस टू नो मोर अबाउट चिश्ती ऑर्डर एंड हाउ दीज ऑर्डर्स हैव देयर इंपैक्ट ऑन लाइव्स ऑफ पीपल इन दैट पीरियड. यू सी एज आई मेंशनड दैट यू नो मोइनुद्दीन चिश्ती एंड बख्तियार काकी, बाबा फरीद, निजामुद्दीन औलिया एंड नसीरुद्दीन चिराग देहली, ये पांच बड़े दी द फाइव बिग सूफीज चिश्ती सूफीज इन द दिल्ली सल्तनत एंड दे इमर्ज इन द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ द दिल्ली सल्तनत लेट 12th अर्ली 13th सेंचुरी. जब जब औलिद कॉन्क्वेस्ट होता है, बैटल ऑफ तराइन हो रहा है, मोइनुद्दीन चिश्ती इज हेयर इन अजमेर ऑलरेडी. सो और पूरा 13th सेंचुरी है, पूरा लेट 14th सेंचुरी तक ये चलता है सिलसिला इन पांच ग्रेट चिश्ती सूफियों का. फिर ये चिश्ती निजामुद्दीन औलिया के ज़माने से स्पेशली ये चिश्ती उनके सक्सेसर्स वो बंगाल चले जाते हैं, वो दक्कन की तरफ जाते हैं, वो पंजाब में तो और भी में भी फैलते हैं, पूरा जो इलाका है मालवा का राजपूताना का उसमें वो फैलते हैं, अपर नॉर्थ इंडिया जो हम है उसमें ये मैसिव
हालांकि दूसरे इस सिलसिले के भी सूफी हैं, सोहरावर्दी जिनका मेंशन किया मैंने, बहाउद्दीन ज़करिया बहुत बड़े सूफी हैं मुल्तान में 13 सेंचुरी में, वो इज अ कंटेम्प्रेरी ऑफ बाबा फरीद, देयर इज अ रिपोर्ट अबाउट ही वाज एक्चुअली अ कजन ऑफ बाबा फरीद, ये उनके कैसे भाई भाई लगते थे लेकिन वो सोहरावर्दी थे। तो चिश्ती सूफीज्म बहुत पॉपुलर हुआ है, तो उसकी एक वजह साइमन डिग्री ये बताता है कि उनका पॉलिटिकल क्लियर है, पॉलिटिकल कनेक्शन दिख रहा है, और चूंकि चिश्ती सूफी बहुत लकी थे, हालांकि हिस्टोरियंस नहीं बोलते हैं कि ऐसे लकी थे कि उनको बर्नी जैसा ऑथर मिल गया, डिसाइपल मिल गया निजामुद्दीन औलिया को, या अमीर खुसरो जैसे सूफी मिल गए, अमीर हसन सिस्सी जैसे मिल गए, इन सभी लोगों ने चिश्ती सूफीज्म को बहुत पॉपुलर कर दिया। बट वी ऑल्सो नो कि ये बहुत कैरिज्मेटिक फिगर अपने आप में थे, निजामुद्दीन औलिया के बारे में हम देख रहे हैं, अलाउद्दीन खिलजी के जमाने में बहुत पॉपुलर फिगर हैं, और कई दिल्ली के सुल्तानों का जमाना देखा, और वो सुल्तानों से उनके कॉन्टेस्टेशन भी हुए म्यूजिक वाले केस में, के जब वो कह दिया कि कैसे ये तो गैर इस्लामी चीज है, सुन्नी हनफी इस्लाम जो यहाँ मुसलमान फॉलो करते हैं नॉर्थ इंडिया में, उसमें तो म्यूजिक को हराम कहा गया है, तो फिर आप म्यूजिक कैसे करते हैं? तो उन्होंने कहा लेकिन प्रॉफिट ने तो कभी हराम नहीं कहा है, और ये हम तो म्यूजिक खुदा के लिए करते हैं, तो फिर हम ये तो बिल्कुल गलत नहीं है किसी तरह से। तो बहुत कॉन्टेस्टेशन हुए हैं उनके पोलिटिकल ऑल्सो, और लेकिन बहुत मैसिव पॉपुलरिटी मोहिनुद्दीन चिश्ती का जो मजार है, जहां आज भी हजारों लाखों की तादाद में लोग पहुंचते हैं, लाखों की तादाद में पहुंचने वाले जो वहां के जो विजिटर्स होते हैं उनमें मेजोरिटी नॉन मुस्लिम्स होते हैं, और उनमें बहुत सारी औरतें भी होती हैं। तो ये इसकी हिस्ट्री जो है 14 सेंचुरी तक चलती है, जो मैंने टेक्स्ट बताया फुतूहुस सलातीन एक इस्लामी की, इज़्ज़ुद्दीन इस्लामी की, उसी जमाने में जिस समय जब बर्नी लिख रहा है, ये डटन में एक टेक्स्ट लिखा जा रहा है, बहुत सारे टेक्स्ट में बहुत क्लियर है कि मोहिनुद्दीन चिश्ती के मजार पे लोगों का ज्यारत करने के लिए जाना ऑलरेडी शुरू हो गया 14 सेंचुरी में, मिडिल ऑफ द 14 सेंचुरी में लोग निजाम मोहिनुद्दीन चिश्ती के मजार पे जा रहे हैं। अकबर के जमाने तक तो आते आते अकबर खुद 17 साल तक पैदल जाता था लॉन्ग डिस्टेंस टू पे ज्यारत टू मोहिनुद्दीन चिश्ती मजार। फिर उन्होंने अकबर ने वो फतेहपुर सीकरी में सलीम चिश्ती को पकड़ा, वहां बहुत इबादत किया। तो हम ये देखते हैं कि न सिर्फ ये कि चिश्ती सिलसिला बल्कि और दूसरे सिलसिले भी पूरे हिंदुस्तान में जहाँ भी जिस शहर में जाएंगे वहाँ उनका प्रेजेंस रहा है, लेकिन चिश्ती स्पेशली बहुत पॉपुलर हुए हैं। तो चिश्तियों में भी बाद के जमाने में चिश्ती निजामी, चिश्ती साबरी, जो साबरी फवाज बहुत फेमस है, उनका भी ट्रेडिशन देखने को मिलता है। तो ये बहुत पॉपुलर ट्रेडिशन है, और ये ऐसा नहीं कि कोई 19-20 सेंचुरी में आज किसी ने बना दिया है। जैसे आज भी मोहिनुद्दीन चिश्ती के यहाँ या निजामुद्दीन औलिया के यहाँ हम देखते हैं कि उनके पॉलिटिकल लीडर्स जो हैं गवर्नमेंट की तरफ से चादरें भेजी जाती हैं, चाहे कोई भी गवर्नमेंट हो उनकी चादर उर्स के मौके पे चढ़ाई जाती हैं इन मज़ारों में, और वो बख्तियार काकी के यहाँ महरौली में या निजामुद्दीन दरगाह में या अजमेर में। तो ये वंस अगेन ये इंडिकेट करता है कि ये पॉलिटिकल रिजीम भी अपनी लेजिटिमेसी के लिए, और ये समझते हैं कि वहाँ चादर भिजवाएंगे तो हमारा उससे फायदा होगा। जो फिल्में बॉम्बे फिल्म इंडस्ट्री की फिल्में रिलीज होती हैं, तो रिलीज होने से पहले उन फिल्मों के नाम पे उनके एक्टर्स, प्रोड्यूसर्स, डायरेक्टर्स वगैरह की भी चादर बाजारों पे भेजी जाती है कि वहाँ अगर भेजेंगे तो फिल्म हिट कर जाएगी। तो ये लोगों की मान्यताएं हैं, बिलीफ है, बहुत स्ट्रांग है, और इसकी बहुत पुरानी हिस्ट्री है। और इस केस में निजामुद्दीन औलिया वगैरह केस में तो बिल्कुल हिस्टोरिकल है, क्योंकि उनके अपने ज़माने में ही ये बहुत पॉपुलर हो चुके थे, और जिसका एक रिफ्लेक्शन बर्नी की तारीख शाही में मिलता है, और इस तरह के टेक्स्ट में मिलता है, अमीर खुसरो की कंपोजिशन में मिलता है। आज का कोई भी बड़ा कव्वाल ये समझता है कि उसके लिए शान की बात होगी कि वो उसको ये माना जाए कि वो अमीर खुसरो की खानदान से है, कि अमीर खुसरो उनके बाप हुआ करते थे इस तरह से। तो ये स्ट्रॉन्ग हिस्टोरिकल ट्रेडिशन है, और इसकी रिटन ट्रेडिशन है, ऐसा भी नहीं कि ओरल है, रिटन ट्रेडिशन है, हाई स्कॉलरली ट्रेडिशन है। इस किताब का जो इंग्लिश ट्रांसलेशन में बोल रहा था या हिंदी में भी मिलेगा, उसको अगर आप देखिएगा कितनी सारी किताबों का इन्होंने हवाला दिया है अपने डिस्कशन में, और इतनी पोएट्री शेयर किया, हर पेज पे कोई बहुत इंटरेस्टिंग कपलेट्स हैं फारसी में, और बहुत इंटेलिजिबल हैं, इनवोकिंग ह्यूमन इमोशंस, यू नो, एंड सेंस ऑफ ह्यूमैनिटी which is often lacking in the political regimes and political, personalities, and which is to be found even in theologians could be very, very completely emotionless. But this history that we are talking about
is also part of history of emotions, strong emotions in the love for God and service to humanity, and purification of the self, and you know, cultivation of the heart for the love of God. So I will say that if you are interested to read, there are a lot of literature that you can read. It's available in Hindi translation. It is also available in English translation, and some very good modern historians have written about this. So if you search for these names that I was talking about, उनका कुछ भी साइमन डिग्री का, रिचर्ड ईटन का, कार्ल लंस, ब्रूस लॉरेंस, कुछ भी लिखा हुआ मिले, दो पेज तीन पेज अगर आप पढ़िएगा, बहुत अच्छा. ऐसा नहीं कि इन्होंने कम्प्लीटली यू नो डिवोशनल तरीके से लिखा है. दिस इज क्रिटिकल एप्रिसिएशन ऑन द पार्ट ऑफ मॉडर्न हिस्टोरियंस टू रीड दिस लिटरेचर टू अंडरस्टैंड द वाइड पॉपुलरिटी ऑफ सूफिज्म इन द मेडिवल पीरियड. सो क्रिटिकल एप्रिसिएशन मिलेगा उनकी उनकी राइटिंग्स में, और खुद उनकी राइटिंग्स अपनी भी अवेलेबल हैं, जिनको पढ़ के इस सूफी मूवमेंट को समझा जा सकता है, विच इज वेरी मच पार्ट ऑफ इस्लाम एंड इट इज डिफरेंट फ्रॉम द पॉलिटिकल इस्लाम. So there are different varieties of ways in which people express themselves, conduct their lives, etc. And this is another version of it, and that is the spiritual Islam, you know, spiritual practices in Islam, and which is the heart of Islam in some sense, because it appeals to the heart of the people, Sufis included. So maybe you can stop now and sir. Actually, there are some questions in the chat box too, sir. Three more questions are there. If you are okay, I will take them. Just read them all three. You read them, I will respond to this. Okay, sir. So the first question is, except Rabia Basri, was there more woman Sufi saint at the time of who contributed to history? And I would like to know more about the condition of women in Sufism. The next question is, what is the impact of Sufism in the contemporary period? And the last question is, she would like to know more about the effects of religious beliefs on the Delhi Sultanate at that time. So this is it. Now these are very good questions. You know, Rabia Basri I mentioned, but I also mentioned several times Bibi Fatma Sam has been mentioned by Nizamuddin Aulia in this discourse. This text that I was mentioning about Akhbarul Akhyar, which is a late 16th century, early 17th century text by Abdul Haq Muhaddis Dehlavi, here in written in Delhi. Iska jo last part hai, usme there are several biographies of saintly women. Unki biographies mein, and one of the most important saintly women is Nizamuddin Aulia's mother. And Nizamuddin Aulia's mother's name is Bibi Zulekha. And because we are in Delhi, if you go travel from Hauz Khas side towards Qutub Minar, you know, when you cross the, you know, Hauz Khas crossing, main crossing at IIT, you move further towards Qutub Minar, there is this locality called Ajchini, where there is NCRT. So at Ajchini on the right side, then we are going from Ames and Hauz Khas, Green Park, towards Qutub Minar. At Ajchini, there is the shrine of Bibi Zulekha, who is the mother of Nizamuddin Aulia. Nizamuddin Aulia, in his own time, whenever he was in trouble with the sultans, you know, this reference was being made about Qutbuddin, Mubarak Shah Khalji creating difficulties for Nizamuddin Aulia. Nizamuddin Aulia actually went to pray at his mother's grave, which is a big dargah now. That you know, this sultan is creating difficulties for me. And he is saying that he must visit his darbar on the first, you know, the first sighting of the moon, first of the month, when there is some function. And if his matter is not settled, then he won't be able to live, in this world. Some of his disciples, Amir Khusro and other, were suggesting maybe he could travel to Punjab and pay a ziyarat of Baba Farid and pray there. But he instead preferred to go to his mother's mazar. And he submitted his case. But before the first of the month, we know that what happened, that Qutbuddin Mubarak Shah Khalji was killed by this man who styled himself as Nasiruddin Khusro Shah. So and then Baba Farid's mother was also supposed to be a very, very important figure. Bibi Fatma Sam at near
Oberoi, I mentioned a very famous Sufi in Bihar near Patna. You know, there is a district called Jahanabad. You know, close to the town of Jahanabad, there is a famous Sufi once again from 13th, 14th century, a Sufi called Bibi Kamalo. Bibi jisne kamal kiya hua tha. तो बीबी कमालों की मैसिव मैसिव दरगाह है और उस दरगाह के नाम पे बीबी टूर कहलाता है वो वहाँ पे उस इलाके के वो बहुत बड़ी सूफी हैं और उस इलाके के जो फिरदौसी सूफी होते थे उस फैमिली से वो वहाँ थी एंड अपेरेंटली द न्यूज़ वाज दैट व्हेन शी लैंडेड देयर द लोकल हिंदू जमींदार वाज वेरी स्केप्टिकल अबाउट हर पावर्स एक्सेट्रा सो शी वॉन्टेड ही वॉन्टेड टू टेस्ट हर मिरेकुलस एबिलिटी And a saint must perform miracle to be counted as a saint. So Bibi Kamalo ko khana ke liye bulaya aur khane mein chuha aur billi ko slaughter karke uska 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 gosht bana ke dish bana ke usko table pe rakha wahan pe dastakhan bicha ke rakha khane ke liye. So then on reaching this is a folk narrative. On reaching the palace, of the zamindar. Bibi Kamalo would say that before eating, she would like to perform namaz. So वहाँ शाम की नमाज पढ़ती है. नमाज पढ़ने के बाद, folk narrative would say that वो जो कप में जो dish बना के दिया था, उसको वो address करती हैं. बोलते, तुम चूहे और बिल्ली तुम लोग वहाँ प्याले में क्यों बैठे हो? निकलो. So they just jumped out of it. So it was a miracle. They jumped out of the bowls in which their flesh was cooked. So then the cat and the rat they had become her disciple and companion. So at the main Sufi dargah, her main dargah, Bibi Kamala's main dargah, outside the main dargah, there are two tiny, small graves also, one of a cat and one of a rat also. People, some upasana, some prayer there also. वहाँ पे भी लोग अगरबत्ती जलाते हैं. So there are very very important saintly figures in Muslim tradition women are not generally allowed subsequently historically women are not generally allowed to enter mosques and women are not generally also allowed to enter graveyards but in Sufism you will find that Sufis are being allowed to come to meet Sufis in their own lifetime, as I mentioned, one woman came and became a disciple of Nizamuddin Awliya. As also, as I said, many visitors to shrines of Sufis historically are women. Wherever you go, some restrictions are often made. As you, if you follow newspaper, Haji Ali Dargah in Bombay, there the managers of the shrine suddenly created this difficulty by saying that no, women. Women going inside the main enclosure where the shrine, where the mazar is located, is un-Islamic and therefore women will not be allowed to enter. So then those women went to court, Bombay High Court. I think this matter also went to Supreme Court. Eventually, they won the case. But in the meantime, the management of the shrine, created a huge iron enclosure to ensure and locked it to ensure that no, not only women but even men are not being allowed to enter those enclosures. So society is regressive, society is patriarchal, society is against women often, very very publicly at times, and therefore despite that we know that some women have excelled themselves as saintly figures, as Sufis of Rabia Basri kind, in Delhi Fatma Bibi Sam kind, in Bihar Bibi Kamalo kind, there will be some other Bibi Zulekha, Nizamuddin. It's a big shrine. Those of you who will be interested subsequently to visit shrines of Sufis can check out at Ajchini, very close to NCRT, very close to the main crossing, IIT crossing at Aurobindo Marg. So then Amulya's question on what is the impact of Sufism in the contemporary period is very, very important. You see, in India, you see wherever you go, you find that there are Sufi shrines. Clearly, these are Muslim places of worship, and there are a large number of visitors, as I said, are non-Muslims. So even if our public sphere could be very, very fragmented in terms of the communalization, of community relations, and yet, despite knowing the fact that these are Muslim spaces, a large number of visitors to these shrines are non-Muslims. So at least one barrier is crossed. And it is because these Sufis are continuously speaking for communal harmony and no distinction between Hindus and Muslims and caste barriers also being done away with,
would mean that you know, the Sufi ideals for peace and love and tolerance and coexistence, etc., are being practiced you know, in general. And so they have an important role to play. Unlike, say, Pakistan, previously reference to Afghanistan was made by the Taliban. So unlike Pakistan and other places, you find that this, the Sufi-oriented Islam is being targeted. From time to time, you will hear that, you know, a shrine of Sufi in Lahore, you know, Datta Ganj Bakhsh's book I was mentioning, Kashful Maju, or Lal Shahbaz Qalandar's Mazar, you know, Baba Faris Mazar. Often, you know, they suffer from Fidayin kind of attacks. But in India, we see that, you know, Sufi-oriented Islam is very, very popular among Muslims. A large majority of Indian Muslims actually follow Sufi-oriented Islam. And at the same time, a large number of visitors to the Sufi shrines are non-Muslims. And a large number of non-Muslims also include, you know, non-Muslim women who go to these shrines, which would mean that it is possible for a space where, despite those religious boundaries of hardened kind, Hindus and Muslims, etc., we know that people are crossing borders, as also, you know, having this idiom of Sufism, which is spiritual, which is about spirituality, and therefore a peaceful coexistence of diverse traditions is possible, in which Sufis can play an important role. Then, Prakriti, I would also like to know more about the effects of religious beliefs on the Delhi Sultanate at that time. So, you see, one thing is the political, the kind of things sultans would be doing for their conquest and governance. And then the other thing is the kind of Sufis that we are talking about from the 15th century, especially, you know, with figures like Kabir and early 16th century, Kabir and, you know, Guru Nanak. We see that Bhakti Sans are very, very active. They are also speaking in the same idiom. They are also transcending those boundaries of caste and religion, etc. You know, Bhakti Sans, especially of Nirgun kind, we find that they believe in a formless God which exists inside our heart, and we need to discover that God. This is what Kabir would be saying. This is what, you know, Nanak would be saying. Sikh tradition then, in that formative stage, would not recognize that there is any distinction between Hindus and Muslims. Na koi Hindu, na koi Musliman, you know, that was the position. Subsequently, they will take a different position by saying that ye na hum Hindu, na Musliman, in the sense that there is a third, you know, panth, and subsequently Khalsa of the Sikhs would be emerging. So Bhakti tradition we see is equally very, very strong. This Bhakti tradition is both about Ram Bhakti of the Nirgun kind, which is inside of one's heart to be discovered, as also Ram Bhakti of, you know, the, you know, Maryada Purushottam Shri Ram of Ayodhya, you know, Dashrath's son. So Bhakti for him is also clearly visible from the 15th century writings. You know, Nathpantis, you know, yogis, not current yogi, but yogis of the 11th, 12th century, they were very, very formidable figure, especially Gorakhnath, after whom Gorakhpur is named. Gorakhnath and his writings are collected, available in a text called Gorakhbani, and that in that Gorakhbani he is clearly making this distinction that Hindus and Muslims of religious kind, you know, are certainly two different sets of people, and yet, and then there are yogis and Sufis. And yogis are and Sufis are very similar to each other. You know, yogiyon Sufiyon ko Gorakhnath ne darvesh kaha hai, aur darvesh ko kaha hai ki ye Allah ki jati ke hain. You know, darvesh toi jo dar ki jaane, soi darvesh Allah ki jati. So darvesh wo hai jo Khuda ke ghar ke darwaza ko jaante hain, aur isliye wo Khuda ki jati ke hain. This is Gorakhnath. He must have been living in the 11th century, 12th century. And his Gorakhpani fragments are available from the 13th, 14th century onwards. Bahut interesting history hai religious beliefs ki, you know, secularism to India mein us tarah se hua hi nahi. As a political position, secularism is important because it's about Indian secularism, is about, you know, tolerance, recognition of different kinds of religious beliefs and practices and communities, and tolerance and peaceful existence. This is what Indian secularism is about. Otherwise,
you know, there are diversities of religious beliefs. Some of these religious beliefs are intermeshed, you know, common to a wide variety of people. As I said, Sufi Bhakti convergences, Sufi Yogi convergences, etc. Vedanta, you know, in Sufism, there's this concept called Vahdatul Wajud, unity of existence, which is the Advaita kind of position of the of Shankaras. You know, that there's no duality between man and God. Everything is from God, and therefore everything has a, is God. So, so monism, Advaita, non-duality. So there are many commonalities in religious beliefs, etc. And therefore, you know, religious interactions and also sometimes religious transformations, sometimes also religious violence, you know, that is also possible. After all, we are in a society, there will be conflict of interest of different kind, and there will be, you know, some people will resort to violence, some people might like to use political power. But, you know, despite this, we know that we have 3,000 years of history behind us. We are history students, you know. There is so much to learn from our past to make our present and future better. Thank you. Okay, sir. Thank you so much for your kind words. So now I would like to request Dr. Krishna Kumari, ma'am, the convener of Dharwar, to deliver vote of thanks for today's webinar. Ma'am, the mic is all yours. Thank you, Shilpi. Good evening to everyone. It is my privilege to get this golden opportunity to present vote of thanks on this auspicious occasion. I, on behalf of the Department of History, Kalindi College, present warm gratitude to our most distinguished honorable speakers for sharing a very informative lecture with us in today's webinar. Thank you so much, sir, for throwing light on religion and historical tradition in Delhi Sultanate. The image of religion and politics which was portrayed by you was marvelous. Sir, I thanks. Actually, sir, जब बर्नी की तारीख फिरोजशाही की जब आप बात कर रहे थे और इस्लाम की प्रथा जिसके थ्रू सर ने कहा कि बर्नी ने जो वर्णन किया इस्लाम इन द सेंस की एक रिलीजन एक वो धर्म जिसे कुरान हदीस के थ्रू आम लोग उसे फॉलो करते हैं दूसरा एक वो धर्म एक वो रिलीजन जिसको रूलर्स अपने थ्रू उसे यूज करते हैं और जिसका एग्जांपल उन्होंने मनार्की सिस्टम के थ्रू उन्होंने एक्सप्लेन करा उन्होंने बताया कि इस्लाम की जो प्रथाएं हैं उसको किस तरह से रूलर्स अपने अकॉर्डिंग उसे यूज करते हैं दूसरी तरफ सर ने कहा कि अलाउद्दीन खलजी की जो बाजार नियंत्रण यानी मार्केट पॉलिसी के थ्रू उन्होंने करप्शन को रोकने की जो बात कही ये बहुत ही रिमार्केबल पॉइंट रहा है बर्नी के थ्रू क्योंकि इतिहास सिर्फ इतिहास नहीं है इतिहास वो विषय है वो है वो धारा है जिससे आप लेसन ले सकते हैं ये अलग बात है कि इतिहास से कोई सीख नहीं लेता और उसे इंप्लीमेंट नहीं करता लेकिन बर्नी की जो बातें थी करप्शन को रोकने के लिए अलाउद्दीन खलजी ने जिस तरह से एग्जाम्पल दिया और जिस तरह से रोकने की पॉलिसी को फॉलो करने की बातें का जो वर्णन किया है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट रहा है और अगर उसको इम्प्लीमेंट किया जाए आज के संदर्भ में तो वो बहुत बड़ी बात है लेकिन ये डिफरेंट थिंग है इसी तरह से रजी अकील सर ने जब सल्तनत काल के सल्तनत पीरियड की जो सोर्सेज को एक्सप्लेन करा वो सोर्सेज आज के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है जो दिल्ली सल्तनत को पढ़ना चाहते हैं या फिर उसके ऊपर रिसर्च करना चाहते हैं तो ये सोर्सेज उनके लिए बहुत इसी तरह से उन्होंने सूफिज्म को एक्सप्लेन करा सूफिज्म के थ्रू मलफुजात एंड मक्तुबात जो सूफी धर्म के मानने वाले लोगों का डायलॉग्स एंड लेटर्स है उसके थ्रू जब उन्होंने वर्णन किया और उन्होंने बताया कि किस तरह से सूफिज्म भाईचारा की बातों को कहता है एक ऐसी बातों को लाने की जरूरत है जिसे आप
के टाइम, प्रेजेंट टाइम में आप उसे राष्ट्रवाद की बात करते हैं, आप राष्ट्र बनाने की बात करते हैं, भाईचारे की बात करते हैं, और आप भाईचारे के रूप में सभी लोगों को बिना विभेद किए, बिना डिफरेंसेस लाए, जाति धर्म प्रथा संप्रदाय की विवेचना किए, बिना डिफरेंसेस लाए आप उन पंथ को सूफिज्म के थ्रू उन्हें एक्सेप्ट किया जाता था। और सूफिज्म की एक बहुत अच्छी बात सर ने कही कि वो जो अपनी उनकी जो जो उनकी बातें थी, जिस तरह से वो अपने फॉलोअर्स से बातें करते थे, उनकी जो डायलॉग्स थी, वो लोकल लैंग्वेज को फॉलो करते थे। लोकल लैंग्वेज को फॉलो करने से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स के रूप में अगर हम देखें तो अगर लोकल हिस्ट्री की राइटिंग की जाए तो वहां पे उनकी सोर्सेज उस लैंग्वेज में मुझे अवेलेबल हर रिसर्चर को होगा जो उनके द्वारा दिया गया था उस टाइम में लोकल लैंग्वेज को फॉलो करते हुए। तो ये बहुत अच्छा सर ने सूफिज्म के थ्रू आज के टाइम में, प्रेजेंट टाइम में जिस लेसन लेने की बात कही और जिसको एक्सप्लेन किया, ये बहुत ही हमारे लिए इम्पोर्टेंट रहा। अगर हम ये कहें कि ये पूरी वेबिनार को अगर एक लाइन में हम कंक्लूड करना चाहें तो ये ज्ञान रूपी गागर सागर को हम गागर में भरने वाली बात को हम यहाँ पे प्रूफ करते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका, आपने इस वेबिनार के थ्रू हमें, हमारे बच्चों को, हमारे कॉलेज में आए और हम सबों को अपने ज्ञान रूपी सागर से प्रवाहित किया, ये हमारे लिए बहुत सौभाग्य की बात है। तो बहुत अगेन थैंक यू सर, एंड आई ऑल्सो विश टू एक्सप्रेस माई ग्रेटिट्यूड टू आर TIC डॉक्टर गरिमा प्रकाश एंड सीनियर फैकल्टी मेंबर डॉक्टर रिनी पुंडीर फॉर प्रोवाइडिंग इंकरेजमेंट एंड सपोर्ट। आई एक्सटेंड माई बिग थैंक्स टू आर डिपार्टमेंट फॉर देयर सपोर्ट। आई वुड लाइक टू थैंक्स आर स्टूडेंट फॉर एक्टिव पार्टिसिपेशन। आई थैंक्स टू ऑल द पार्टिसिपेंट from bottom of my heart for attending the webinar and making this program successful. Now we move towards the end of today's webinar. Thank you. Thank you.